चलिए वेलकम वेलकम टू ऑल ऑफ यू। ओके आई थिंक वी हैव अ नंबर ऑफ पीपल जॉइनिंग अस ऑनलाइन। दोज ऑफ यू हू आर ऑनलाइन एंड कैन हियर एंड सी मी, आई वुड वांट यू टू गिव मी अ कॉन्फर्मेशन ऑन द चैनल टू विच यू हैव बीन एडेड। यू ऑल आर एडेड, you all have been added to the WhatsApp channel, you are a part of that. What's your good name? Aditya. Aditya, where are you from? UP. Acha, what's your good name? Shubhi. Where are you from? Chhattisgarh. Oh, long way. Anchita. Okay, so you were in touch with me. Oh, welcome, welcome. What's your good name? Mohammad Qasim. Mohammad Qasim, welcome Mohammad Qasim. So you all are aspiring for PSIR. Okay, so with respect to PSIR, like, how do you view the subject? What are your expectations? Do you know a little bit about the subject or not? With respect to what you are going to get into it, or you just took it because it's a good subject, it's a famous subject. You have a background in PSIR. Oh, you're a law student. Okay, good. Online students, I'm still waiting for your confirmation. You will be able to send me messages. You should be able to send me messages. If not, there is some technical error. Okay. Anyway, so first of all, welcome to all of you. We are going to be starting this long journey of approximately 5.5 months. And today, I'll not go into the details of a lot of things. But I'll restrict myself to introducing the subject to you with maybe some intellectual discussions on some topics, and we'll frame a way forward today as to how we have to move forward. Now, I'm assuming that you are aware about the portions of PSIR, that paper 1 has two parts, paper 2 has two parts. So when we talk about the political science element of PSIR, we are restricting ourselves to paper 1. And when we talk about the international component, we are moving on to paper 2. One of the few optionals where you will see that paper 2 in certain aspects does not have a relation with paper 1. Otherwise, paper 2 and paper 1 are related. So for us, we will have a situation whereby we will be studying a lot of new things here and some other things here. Some things will be used, but a lot of portion you will find is new. And with respect to how we are going to move forward with paper 1 part A, this is what we'll be starting with. Paper 1 part B, which deals with the Indian government and politics part, which is also overlapping with your general studies too. This part we'll be doing later on. Okay, this part we'll be starting with. After this part, we'll be jumping to this part, theory of IR and comparative politics. I'll tell you the reason why we are doing this also. And here you have the India and world, which you generally know by the name of international relations. Okay. This part GS2 overlap, this part GS2 overlap. Okay. But this part you will be doing in your polity also, in your general studies. So simply because of the fact that this part will be done in GS, although this part will be done in GS, but this we have to go into a little bit more detail. Here we will have something absolutely new. Here also we'll have a lot of things new. What we intend to do is cover the new part as soon as possible. Then these parts which you will be doing in your GS also, the expectation is that because you are doing in GS, so this will come easily to you as compared to this part. So what we'll be doing is we'll be focusing first on this and this, something which is specific only to political science, which may not have, let's say, overlap with GS. Although what we study here, you will have a very good overlap in ethics and essay. What we study, what we'll be studying, and we'll be giving a lot of time to this part, because this part is the views of thinkers. So how do they view things? How have they viewed social phenomena? So this part is extremely important, and rather I'll say the base of the subject is this, in which
what we will be doing is we will be dividing the part A into further four parts. One will be the Western political thought. Political thought means thought of a particular time and thought of a particular geography. If I remove the word Western political thought, it means how politics needs to be organized. Generally, when we'll study, we'll move forward, we are interested in political, economic, and social aspects of things. This is generally our understanding, that we have to go for political, economic, and social aspects. When you go for a deeper study of the economy, you reach to the economics optional. Similarly, when you go for a deeper understanding of society, you reach the sociology or anthropology optional. If you go for the deeper understanding of how the public life is organized or how the operations of power are conducted, then you reach into the domain of PSIR and PubEd. So our primary study will be here, but we will be taking a lot of things from this domain also. But this is very important for us to know that where our primary area of study is. So political thought means something related to politics, or something later on which we'll say related to public life. Public life, how it has to be organized. Main kis tarike se is cheez ko organize karu ki rules and regulations banane. Mujhe rules and regulations banane hain kiske regard mein? Ki sab citizens kya rules and regulations manenge. To wo public domain ki cheez hoti hai. Ab main generally wo rules pe baat nahi karenge jo society mein chal rahe hain. हो सकता है रिलीजन के रूल्स हो अपने, उनको आगे जाके हम क्या कहेंगे, ये प्राइवेट स्फीयर है आपकी. प्राइवेट स्फीयर में हम कहेंगे स्टेट जो है वो आती नहीं. स्टेट कहाँ रहती है? पब्लिक स्फीयर में. तुम घर के अंदर हो, घर के अंदर के नॉर्म्स किसके बीच में? मैन एंड वुमेन, मैन एंड चिल्ड्रन, ये कैसे गवर्न होते हैं? जनरली तुम देखोगे रिलीजन से गवर्न होते हैं. रिलीजन बताता है पत्नी का धर्म है, पति का धर्म है, बच्चों का क्या कर्तव्य है कि बाप की बात मानना, बाप की इज्जत करना, बाप गलत कर रहा है फिर भी इज्जत करना. कौन कहता है? कहीं ना कहीं तुम्हें कल्चर, धर्म, रिलीजन सिखाता है. हाउस के अंदर क्या होगा, हम मॉडर्न टाइम्स में आकर उसको कहेंगे कि आप प्राइवेट डोमेन की बात कर रहे हो. और जैसे ही आप घर से बाहर निकले, आप कहां पहुंच गए? पब्लिक डोमेन में. अब जैसे ही घर से बाहर आए तो यहां पर क्या रूल्स एंड रेगुलेशन लगेंगे? कौन बता रहा है? स्टेट बता रही है. वहां स्टेट बताएगी कि रेड लाइट पर रुकना है, लाइन में चलना है. ये स्टेट बनाता है रूल, और तुम नहीं मानते तो रेड लाइट पर नहीं खड़े होगे तो क्या होगा? चलान हो जाएगा, पनिशमेंट भी है. हम ये देखना चाहते हैं कि कौन सी डोमेन में जाकर हमें एनालिसिस करना है. हमें पब्लिक डोमेन के साथ एसोसिएशन है, वो पब्लिक डोमेन जिसमें पॉलिटिकल पार्टी आके तुमसे वोट मांगती है, वो जाकर बैठती है कहां पर? पार्लियामेंट में. रो रूल बनाती है जिस रूल के थ्रू हम अपनी जिंदगी चलाते हैं. एक एस्पेक्ट है हमारी लाइफ का वो. स्टेट जो है देखना, वो पब्लिक लाइफ के रूल बनाएगी. वो तुम्हें ये भी बताएगी इकोनॉमिक रिलेशनशिप्स कैसे होंगे, कि अगर स्टार्टअप करना है तो ये कंप्लायंसेस है, ये करना पड़ेगा. अगर तुम बिजनेसमैन हो, अगर अपना बिजनेस करना चाहते हो, एक तरफ फंडामेंटल राइट है तुम्हारा बिजनेस करना, बट क्या क्या नॉर्म्स होंगे वो कौन डिसाइड करेगा? स्टेट बताती है. अगर नहीं मानेंगी दो पार्टी तो जुडिशरी के पास चले जाएंगे. हम ये सारा सिस्टम कैसे चलता है, वी आर इंटरेस्टेड इन दिस. वी आर लेस इंटरेस्टेड इन कि समाज में क्या चल रहा है एज सच, कि समाज में ग्रुप्स लड़ाई कर रहे हैं, हिंदू मुस्लिम हो रहा है. वो सोसाइटल एनालिसिस है, वो सोशियोलॉजी वाले एनालिसिस करेंगे कि रिलीजन क्यों आया, कास्ट सिस्टम क्यों आई, कास्ट सिस्टम का सिग्निफिकेंस क्या है. हम क्या करेंगे डिस्कस? स्टेट क्यों आई, स्टेट ने क्यों ऐसा रूल बनाया, स्टेट में जो लोग जाकर बैठते हैं, तुम जाकर बैठे हो सिविल सर्वेंट, उनको सिविल सर्वेंट क्यों कह रहे हो? हम इससे इंटरेस्टेड है, इन क्वेश्चन से इंटरेस्टेड है, पॉलिटिकल लाइफ या पब्लिक लाइफ के क्वेश्चन से. थिंकर्स ये बातें बहुत समय पहले कर चुके हैं, दे हैव डन ऑल दीज थिंग्स, एंड उन्होंने एक अपना व्यू पॉइंट दिया है जिसको हम कहते हैं थॉट.
पॉलिटिक्स से रिलेटेड थॉट पॉलिटिकल थॉट, क्योंकि वेस्ट में आया था तो वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट, अगर यही थॉट ईस्ट में आया है तो ईस्टर्न पॉलिटिकल थॉट, बट हमारे सिलेबस में क्या है, सिर्फ इंडियन पॉलिटिकल थॉट। तो अगर गांधी ने कुछ कहा जिससे पॉलिटिकल लाइफ ऑर्गेनाइज होगी वो इंडियन पॉलिटिकल थॉट का पार्ट बन जाएगा, अगर प्लेटो ने कुछ कहा किस तरीके से पॉलिटिकल लाइफ ऑर्गेनाइज होगी वो वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट का पार्ट है। तो हमारे पास यहां पर थिंकर्स हैं बहुत सारे, हमारे पास यहां पर बहुत सारे थिंकर्स हैं। इसके बाद हम पढ़ते हैं पॉलिटिकल आइडियल्स, जिसमें हम कहते हैं कि एक समाज में कास्ट सिस्टम है, एक समाज में कास्ट सिस्टम नहीं है, एक समाज में मैन एंड वुमेन बराबर हैं, एक समाज में नहीं है। तो जब हम इन सब आइडियाज की बात करते हैं तब हम उन्हें पॉलिटिकल आइडियल्स कहते हैं। प्रीएम्बल में क्या लिखा है, ऑब्जेक्टिव्स, आइडियल्स क्या है, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, जस्टिस, यही तो है, वो सब हम यहां पर भी बात करेंगे, उन सबको इन डेप्थ देखेंगे कि लिबर्टी होती है तो होती क्या है, हाउ शुड आई डिफाइन लिबर्टी। आर यू फ्री, आर यू फ्री और आर यू रिस्ट्रिक्टेड, लिबर्टी मिली हुई है तुम्हें पार्शली, यहाँ रिस्ट्रिक्शंस हैं, हम लिबर्टी डिफाइन करना चाहते हैं, आई एम फ्री इफ देर आर नो रिस्ट्रेंट्स ऑन मी, हु विल प्लेस द रिस्ट्रेंट्स, स्टेट विल प्लेस द रिस्ट्रेंट्स, और यू विल सी रिलीजन विल ऑल्सो प्लेस द रिस्ट्रेंट्स, हम रिलीजन कल्चर को कई बार इंटरचेंजबली यूज करेंगे, बट रिलीजन इज ऑर्गेनाइज्ड वे ऑफ डूइंग थिंग्स, जहां से कल्चर निकल के आता है, रिलीजन में राइट्स होंगे, रिचुअल्स होंगे, कल्चर में हम उनको अपने हिसाब से मोल्ड कर लेते हैं। तो वी आर इंटरेस्टेड इन कि ये जो रिलीजन ने तुम्हें बताया या तुम्हारे कल्चर ने बताया कि कास्ट के बाहर जाकर शादी नहीं कर सकते, स्टेट ने भी कहा, ये कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्शन है, क्या तुम फ्री हो? लिबर्टी जब समझेंगे तब देखेंगे एब्सेंस ऑफ रिस्ट्रेंट्स बोलेंगे लिबर्टी को, रिस्ट्रेंट्स नहीं होने चाहिए, पहले ये तो समझना पड़ेगा रिस्ट्रेंट्स हैं क्या क्या। वुमेन एट वन पॉइंट ऑफ टाइम वर नॉट एबल टू वोट, तो रिस्ट्रिक्शन है, वुमेन एट वन पॉइंट ऑफ टाइम वर नॉट एबल टू गो इन टू द पब्लिक डोमेन एंड वर्क, क्योंकि उन्हें कहा जाता था तुम घर में रहो, घर का काम करना है, तो वुमेन कहती थी हम फ्री नहीं है, हम वी डोंट हैव एनी लिबर्टी, हम पहले लिबर्टी डिफाइन करना चाहते हैं कि होती क्या है, फिर उसके बाद उसकी एनालिसिस करेंगे कि वो कितनी इंपॉर्टेंट है, उसको रिस्ट्रिक्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर आपने अभी तक फंडामेंटल राइट्स पढ़ लिए हैं तो आपने सुना होगा आर्टिकल 19 में रिस्ट्रिक्शंस भी हैं, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस, जिससे आपकी लिबर्टी को रोक भी देते हैं। पर आप यहां पे सवाल उठाओगे, हर समाज सवाल उठाएगा, वेस्ट सवाल उठाएगा कि ये रोकना गलत नहीं है, ईस्ट कहेगा नहीं ये रोकना ठीक है, कि अगर आप अपनी स्पीच में किसी के रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट कर रहे तो हो सकता है वेस्ट में फ्रांस में कहें फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन है करने दो, हमारे समाज में कहें कि नहीं ये गलत बात है ये नहीं करना चाहिए, इससे कम्युनल हार्मनी डिस्ट्रॉय हो सकती है तो इसको मत करने दो, उस पर डिबेट रहेगी क्या रोकना चाहिए या क्या नहीं रोकना चाहिए। अगर कोई डेरोगेटरी प्रैक्टिस है रिलीजन में और उसके अगेंस्ट तुम आवाज ही नहीं उठा पा रहे तो ठीक कैसे करोगे, तब लिबर्टी चाहिए, फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन चाहिए, सती है, सती की प्रैक्टिस को हटाने के लिए पहले तो आवाज उठानी पड़ेगी ना, पहले तो आवाज उठानी पड़ेगी, डू यू हैव द लिबर्टी ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, वहां आइडिया बहुत इंपॉर्टेंट है ये। फिर कहते हो हाँ रिस्ट्रेंट नहीं होना चाहिए, द प्रॉब्लम इज रिस्ट्रेंट्स नहीं लगाए, तुम अनफेटर्ड चले गए, मतलब कि कुछ भी बोल दिया, उससे समाज में प्रॉब्लम हो गई, रिलीजियस हार्मनी नहीं रही, वो भी प्रॉब्लमेटिक है, तो कहीं ना कहीं रोकना भी पड़ेगा। हम इंटरेस्टेड है जानने में कहाँ बोलना है अलाउड है, कहाँ रोकना चाहिए, अलग अलग थिंकर ने अलग अलग बातें कही हैं इसको लेकर, फिर जब वो हम बातें समझ लेंगे फिर हम कहेंगे आर्टिकल 19 में बताओ अब क्या है, कि बातें तो एक है, एक ये बताओ इंडिया में कैसे है, क्योंकि इंडिया में तो वही है ना जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है या जो लॉ बनाया गया है, बट हम बातें बहुत ब्रॉड करेंगे, इसीलिए यहां पर जब मैंने तुम्हें कहा यहां पर एथिक्स के साथ ओवरलैप आएगा, राइट एंड रॉन्ग की कंसेप्शंस की बात कर लेंगे,
कि क्या ये करना ठीक है, होमोसेक्सुअलिटी इलीगल होनी चाहिए, होमोसेक्सुअलिटी इमोरल भी है क्या? इमोरल और इलीगल दो अलग अलग चीजें। इलीगल मतलब लॉ नहीं मानता ठीक, इमोरल मतलब समाज ही नहीं मानता ठीक। वो जरूरी तो नहीं ना कि जो समाज नहीं ठीक मानता उसको लॉ भी ठीक ना मानता हो, या समाज जिसको ठीक मानता है कि अपनी ही कास्ट में शादी करनी है, क्या लॉ भी वैसा कहता है? नहीं, लॉ तो ऐसा कुछ भी नहीं कहता। लॉ कहता है 18 इयर्स ऑफ एज एंड अबव, दैट्स इट। कल्चर या रिलीजन कहेगा नहीं, कास्ट में ही करना है। तो राइट एंड रॉन्ग की कंसेप्शंस भी निकल आएंगी, और वो अलग अलग समाज की अलग अलग होती। हमारे यहाँ कास्ट सिस्टम है उसे ठीक माना जाता है, किसी और की नजरों से वो गलत है। बट वो हमारा न्याय है, उनका न्याय अपना भी हो सकता है। हम देखेंगे न्याय होता क्या है। अगर कोई कंसेप्शन ऑफ जस्टिस है तो वो क्या होती है, पॉलिटिकल आइडियल्स में आएगा। वो ये सब यहाँ पर कवर करेंगे। तो हम थॉट देखने वाले हैं, पॉलिटिकल थॉट, हम इंडियन पॉलिटिकल थॉट देखने वाले हैं, हम आइडियल्स देखने वाले हैं, और हम इन जनरल पॉलिटिकल थ्योरी होती कैसी है वो भी देखने वाले हैं, कि क्या हमारी थ्योरी ज्यादा साइंटिफिक है, या एक होता है ना कि बड़े बुजुर्ग कुछ बातें कहते रहते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, उसे हम कहते हैं प्रिस्क्रिप्टिव हो, प्रिस्क्राइब करते जाते हो ऐसा मत करो या ऐसा करो, जिससे हमारी लाइफ चलती है। बट एक एस्पेक्ट होता है कि प्रिस्क्राइब मत करो, ये मत कहो कि ऐसा होना चाहिए। अब ये बताओ है क्या, असल में दिखता क्या है? क्योंकि जो दिखता है वो हम आज की डेट में मानते हैं वो साइंटिफिक है, वो ज्यादा सही है। अगर मुझे दिखता है कि अगर मैंने इसको नीचे फेंका तो ये नीचे ही आएगा, या इसको मैंने अगर छोड़ दिया तो वो नीचे आएगा, तो मैंने डिवाइस किया कि एक ग्रेविटेशनल पुल है, जिसके बेसिस पर मैंने एक फॉर्मूला भी निकाल दिया ग्रेविटेशनल फोर्स का। उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बेस पर पूरा का पूरा आज की डेट में मेरा वर्ल्ड चल रहा है। ये इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से आ रही है, ये लाइट क्यों आ रही है, क्योंकि हमें पता है इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं, हमें फिजिक्स के लॉज पता लग गए, हमने देख कर ऑब्जर्व किया, और ये सच्चाई है। आज की डेट में कोई ये तो नहीं कहता ना कि सन रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ, पहले तो ये भी था। जो हम देख के कहते हैं कि वो सही है वो हमें साइंटिफिक लगता है, और जो बस प्रिस्क्राइब कर दिया जाता है, कह दिया जाता है, तो पहला क्वेश्चन आता है कि इसको क्यों माने, क्या ये सच भी है? कहने का मतलब एक होता है राइट और रॉन्ग, और एक होता है ट्रू और फॉल्स। हम ट्रू और फॉल्स में ज्यादा इंटरेस्ट लेते हैं आज की डेट में राइट एंड रॉन्ग से। डेमोक्रेसी क्या है, रूल ऑफ पीपल, लोगों का रूल डेमोक्रेसी है, बड़ी अच्छी बात है भी सही लोगों के पास पावर, ये भी तो बताओ असल में क्या हो रहा है। असल में तो एलीट्स हैं वही रूल कर रहे हैं, नॉर्मल इंसान के पास तो पावर ही नहीं है। तो कहा डेमोक्रेसी बड़ी अच्छी है, होनी चाहिए, वी शुड हैव डेमोक्रेसी, बट एक्चुअली में वी डोंट हैव डेमोक्रेसी। सो वन इज वी शुड हैव डेमोक्रेसी, वन इज डू वी हैव डेमोक्रेसी, क्या ज्यादा इंपॉर्टेंट है? जो चल रहा है उसकी एनालिसिस करके उसके अकॉर्डिंग अपने आप को चेंज करूं और अपना सिस्टम बनाऊं, या सिस्टम कैसा होना चाहिए? चल चाहे कुछ और रहा है, होना कुछ और चाहिए, जिसको हम कहते हैं प्रिस्क्रिप्शन देना कि इफ यू आर डूइंग पॉलिटिक्स देन डोंट बी इमोरल, डोंट यूज एनी मीन्स टू डू पॉलिटिक्स, यू शुड रादर ऑब्जर्व द सैंक्टिटी ऑफ मीन्स, कि क्या हथकंडे अपना रहे हो उसमें भी कुछ कुछ तो नैतिकता होनी चाहिए। ऐसे नहीं कि तुमने साम दाम दंड भेद करके पॉलिटिक्स कर ली। आज की डेट में होता वैसे है, कहा कुछ और जाएगा, एक प्रिस्क्रिप्शन है और एक जैसा हो रहा है। थ्योरी बताएगी हमें किस तरफ जाना है। अगर हम पॉलिटिकल थ्योरी की बात करते हैं तो पॉलिटिकल थ्योरी में एक वर्ड होता है पॉलिटिकल साइंटिस्ट, और एक वर्ड होता है पॉलिटिकल फिलोसोफर। दोनों में क्या फर्क है? एक साइंटिस्ट होगा, एक फिलोसोफर होगा। सिमिलरली एक पॉलिटिकल फिलोसफी होगी, एक पॉलिटिकल साइंस होगी। हमारा सब्जेक्ट पॉलिटिकल साइंस है, उसमें हम क्या पढ़ेंगे? क्या वो डिफरेंट है पॉलिटिकल फिलॉसफी से?
तो ये चार ब्रॉड चीजें हैं जिनके अराउंड हम पेपर वन पार्ट ए को डिवाइड करने वाले हैं। हम पहले स्टार्ट करने वाले हैं पॉलिटिकल थ्योरी, जिसमें हम आइडियोलॉजी स्टार्ट करने वाले हैं। आइडियोलॉजी का मतलब होता है विचारधारा। तुम्हारी विचारधारा क्या है? क्या तुम लिबरल हो? क्या तुम सोशलिस्ट हो? क्या तुम मार्क्सिस्ट हो? क्या तुम फेमिनिस्ट हो? कौन है तुम? राइटिस्ट हो, लेफ्टिस्ट हो? सुना है राइटिस्ट लेफ्टिस्ट? क्या हो तुम? राइटिस्ट लेफ्टिस्ट? अभी डिसाइड नहीं हो पाया है? कोई बात नहीं, PSIR भी डिसाइड करवा देंगे तुम्हें कि तुम राइटिस्ट हो या लेफ्टिस्ट हो। बिकॉज वी नीड अ लॉट ऑफ डेटा टू एक्चुअली सी कि हम किस विचारधारा में विश्वास रखते हैं। विचारधाराएं बहुत सारी हैं, और हम कभी ये भी नहीं कह रहे हैं कि एक विचारधारा ठीक है और एक विचारधारा गलत है। हम कह रहे हैं काफी सारी विचारधाराएं हैं, क्योंकि हमारी इन जनरल टेंडेंसी होती है कि हम राइट एंड रॉन्ग की इवैल्यूएशन बहुत जल्दी कर लेते हैं। वो इवैल्यूएशंस अभी हमें रिस्ट्रिक्ट करना है कि नहीं करनी है। क्यों? क्योंकि हम किसी की बात को गलत नहीं कह रहे। हम किसी की बात सुनेंगे, उसको एनालाइज करेंगे, और फिर एक बैलेंस्ड कंक्लूजन पर पहुंचेंगे कि क्या सही है या गलत है। क्योंकि अगर मैं तुम्हें कहूं कि एक आर्मी का इंसान एक दूसरे इंसान को मार देता है, एक सोल्जर दूसरे इंसान को मार देता है, क्या वो ठीक है? क्या वो गलत है? एक्शन कोई हुआ जिसमें मारना है, टेकिंग अवे लाइफ, बहुत बड़ा एक्शन है ये। क्या ये जस्टिफाइड है या नहीं जस्टिफाइड? इनका डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन। कि अगर एक सोल्जर एक निहत्थे आदमी को मार रहा है तो इसे माना जाता है कि ये गलत है। अगर एक सोल्जर जंग में किसी सोल्जर को मार रहा है फिर ठीक है, क्योंकि दैट इज पार्ट ऑफ वॉर। पर अगर एक सोल्जर ने अपने ही सिटीजन पर, निहत्थे सिटीजन पर, सिविलियन पर गोली चला दी या पुलिस मैन ने चला दी, क्या इसको जस्टिफाई कर सकते हैं एज अ एक्शन? अगेन ये बहुत बड़ा क्वेश्चन हो जाता है। आइडियली हम कहते हैं नहीं कर सकते, करना ही नहीं चाहिए। तभी तो पुलिस को कभी अधिकार नहीं होता गोली चलाने का। क्यों? सिविलियन पर गोली नहीं चला सकते हो, निहत्थे पर गोली नहीं चला सकते हो। गोली तब चलाते हैं कब? सेल्फ डिफेंस, तो गोली चलाना ठीक है। मैं ये जानना चाहता हूं, अब आपने इसमें भी जैसे ही एक्शन आया, झूठ बोलना सही है या गलत है? झूठ बोलना सही है या गलत है? डिपेंड ऑन द सिचुएशन। कि तुमने कहा तुम जा रहे हो PSIR की क्लास के लिए घर वालों को, और तुम चले गए घूमने, अब यहां तो जस्टिफाई नहीं कर सकते। मैं झूठ बोलना जस्टिफाई कैसे कर सकता हूँ? झूठ तो बोलना गलत है। तुमने किसी के साथ झूठ बोला, वो क्या कहेगा? वो कहेगा इस इंसान की क्रेडिबिलिटी ही नहीं है, वो तुम पर ट्रस्ट ही नहीं करेगा। पर अगर झूठ बोला है किसी की जिंदगी बचाने के लिए, अब अलग चीज हो गई। अब इसको मैं अलग नजर से देखूंगा कि यार अगर झूठ बोल दिया और जान बच गई किसी की तो ठीक है ना, तो झूठ बोलने को भी मैं जस्टिफाई करवा सकता हूं। मुझे ये समझना है, हम ये सब समझने वाले हैं, और इसीलिए एक जनरल सजेशन है तुमसे, सही या गलत पर जंप मत करना, कंक्लूजन पर जंप मत करना, जिसको हम कहते हैं वैल्यू न्यूट्रल रहना, वैल्यू जजमेंट मत देना। वैल्यू जजमेंट मतलब एक तरफ हो गए, ये सही है ये गलत है। जब हम इस सब की एनालिसिस कर लेते हैं ना अच्छे से, उसके बाद कुछ विचारधाराएं हमारे साथ रह जाती हैं जिनके अकॉर्डिंग हम अपनी जिंदगी जीते हैं, और वहां पे हम क्लासिफाई हो जाते हैं कि हम राइटिस्ट आए हैं या लेफ्टिस्ट निकल कर आए हैं। ये किन विचारधाराओं ने तुमको इन्फ्लुएंस किया और तुम अब अपनी जिंदगी उस तरीके से जी रहे हो। ये थोड़ा ना है कि कोई राइटिस्ट है तो गलत है वो, या कोई लेफ्टिस्ट है तो वो गलत है। वो किसी विचारधारा से अपनी जिंदगी जी रहा है। वो विचारधारा में पॉलिटिकल एस्पेक्ट होंगे, इकोनॉमिक होंगे, सोशल होंगे। हम इसके अकॉर्डिंग चेक करेंगे। तो अभी तुम्हारे लिए बड़ा मुश्किल है ये जानना कि तुम्हारी विचारधारा क्या है, क्या है। जब तुम ऑप्शनल कर लोगे, एथिक्स कर लोगे, सोच लोगे, तब तुम्हें पता लगेगा कि तुम किस चीज में ज्यादा विश्वास रखते हो, तुम्हें पता भी लग जाएगा। बट ये मतलब होता है, क्योंकि विचारधारा किसके साथ एसोसिएटेड है? तुम्हारी आइडेंटिटी के साथ, कि तुम कौन हो, किस चीज में विश्वास रखती हो। क्या मैं सरकार के हाथ में ज्यादा पावर दे दूं, या मैं
इंसानों के पास ज्यादा पावर दो, किस में विश्वास रखते हो? ज्यादा पावर इंसान को दे दी तो इसको तो पावर संभालनी नहीं आती है, ये तो आपस में लड़ाई करके केओस क्रिएट करेगा सोसाइटी में। ज्यादा पावर स्टेट के पास दे दी तो हो सकता है वो मिसयूज करके तुमको ही ना दबा दे। अब बताओ क्या करें, किसको ज्यादा पावर दे? तुम्हें मिलते हैं अधिकार, स्टेट को मिलती है पावर, तुम्हें मिले हुए अधिकार, तुम उन अधिकारों की प्रोटेक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट तक चले जाते हो कि मेरे अधिकार मत छीनो। स्टेट के पास पावर थी, वो छीन पा रही थी, हो सकता है गलत यूज कर रही हो पावर का, तुम कोर्ट पहुंच जाओगे, बट स्टेट के पास पावर है ये करने की। स्टेट में पुलिस आती है, पुलिस आके घर से उठा के ले जाएगी, क्या करोगे? केजरीवाल जी कुछ नहीं कर पाए, उठा के ले गई, पर केजरीवाल के अधिकार है, उन अधिकारों के चलते केस लड़ा जाएगा कि तुम सही कर रहे हो या तुम सही हो। तो हमें अब इन चीजों को अलग नजरों से एनालाइज करना है। हम एनालाइज करेंगे फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ व्हाट द इंडिविजुअल शुड हैव, व्हाट द स्टेट कैन डू, वेयर द सोसाइटी विल कम इनटू पिक्चर, बिकॉज हम एक बेस बनाना चाह रहे हैं जिसके बेस पर फर्दर लॉज बनाए जाते हैं, जिसके बेस पर फर्दर समाज चलाया जाता है, जिसके बेस पर पूरा देश चलाया जाता है। हम उसके बेसिस करने वाले हैं कि क्या लिबर्टी देनी चाहिए या नहीं, देनी चाहिए तो कितनी देनी चाहिए। तो इन सब में ना फिजिक्स की तरह कुछ फाइनल नहीं होता, इक्वेशन नहीं है कोई कि फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन, निकल आया न्यूमेरिकल का आंसर, फाइनल आंसर मिल गया। तुम्हें कभी इन सब्जेक्ट्स में फाइनल आंसर्स नहीं मिलेंगे, तुम्हें इन सब्जेक्ट्स में हमेशा व्यू पॉइंट्स मिलेंगे, और हमें व्यू पॉइंट्स में खेलना है। जिस व्यू पॉइंट के साथ जो कोई पर्टिकुलर इंसान जुड़ जाता है वो या लिबरल बन जाता है, या सोशलिस्ट बन जाता है, या मार्क्सिस्ट बन जाता है, या फेमिनिस्ट बन जाता है। वही विचारधाराओं को पढ़ेंगे और फिर तुम देखना कि तुम किस विचारधारा में विश्वास रखते हो, फिर तुम बन जाओगे लिबरल, मार्क्सिस्ट, फेमिनिस्ट, आइडेंटिफाई हो जाएगा कि कौन हो। पर पहले तुम्हें पता तो चले सब कुछ, अभी तुम्हें पता ही नहीं है। तो हम बेसिकली पहले आइडियोलॉजी स्टार्ट करने वाले हैं, देन वील गो टू वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट, देन वील गो टू आइडियल्स, एंड देन वील गो टू इंडियन पॉलिटिकल थॉट। ये हमारा ऑर्डर रहने वाला है, इससे स्टार्टिंग होने वाली है। नाउ अगर मैं पॉलिटिकल थ्योरी की बात करता हूं, ठीक है, पॉलिटिकल थ्योरी, इसको जनरली दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। वी हैव पॉलिटिकल साइंस which is more empirical, more scientific, and we have political philosophy which is more prescriptive, which deals with ideas which may not deal with per se laws. देखो हम political science कर रहे हैं, political science means जो चीजें law के through, एक legal mechanism के through, एक law के through implement हो रही हैं देश में, हम ज्यादा उसमें इंटरेस्टेड है, इसे पॉलिटिकल साइंस बोलते हैं। एक इस पे बेस्ड होती है, इसका मेन कंसर्न होता है जो दिख रहा है उसको ऑब्जर्व करो और उसके बेसिस पर अपनी थ्योरी बनाओ। जैसे हमने देखा 1950s में 60s में रिसर्च हुई अमेरिका में और वेस्ट में कि ये जो डेमोक्रेसी है ना, डेमोक्रेसी में तुमने नाम तो दे दिया, डेमोक्रेसी का नाम हमने दिया कि डेमोक्रेसी मीन्स, डेमोस मीन्स पीपल एंड क्रेसी मीन्स रूल, सो रूल ऑफ पीपल इज डेमोक्रेसी। बट वॉट वी सॉ वॉज दैट पीपल आर नॉट रूलिंग, पीपल डोंट हैव पावर, पावर इज ऑलवेज विद सम स्मॉल सेट ऑफ पीपल हु विल कॉल ईदर एरिस्टोक्रैट्स और एलीट्स, ऑलिगार्क्स, वट एवर बी द केस। आई एक्सप्लेन वॉट ऑल द मीनिंग, मीनिंग ऑफ द टर्म इज, हम क्या कह रहे हैं, पावर तो एट द एंड इन्हीं के पास है। तो अगर पावर इन्हीं के पास है तो क्या डेमोक्रेसी है भी या नहीं है? मैंने देखा, वैसे मैंने बात की थी कि देखो कॉन्स्टिट्यूशन आ गया है, सबको राइट टू वोट है, हर कोई पॉलिटिकल ऑफिस के लिए लड़ सकता है, कोई भी हो, चाय वाला हो वो भी प्राइम मिनिस्टर बन सकता है, मैंने सब दे दिया। पहले ऐसा थोड़ा होता था, पहले जो पोजीशंस ऑफ पावर होती थी वो रिस्ट्रिक्टेड होती थी, वो सबके पास नहीं होती थी। जब मैंने सबके लिए ओपन कर दी, मैंने कहा डेमोक्रेसी,
लोगों का रूल होगा, जो लोग डिसाइड करेंगे वैसा होगा। तो हाँ बड़ी अच्छी बात है ये तो। जब वो चल रहा था और मैंने जब रिसर्च की, मैंने देखा लोग पार्टिसिपेट तो कम ही करते हैं। लोगों के पास अधिकार तो हैं, बट जरूरी नहीं उनके अधिकार उनको मिल ही जाएंगे। और ऐसा बहुत कम देखा गया है कि कोई ग्रास रूट से उठकर एकदम टॉप पर पहुंच जा रहा हो। क्यों? मुश्किल है, जो ऊपर बैठे हैं वो अपना राज बना के रखते हैं। एक नॉर्मल इंसान अगर आज की डेट में इलेक्शन लड़ना चाहे तो वो कैसे कंपीट कर सकता है उस कैंडिडेट के साथ जिसको बीजेपी या कांग्रेस सपोर्ट कर रही है और उसके लिए वो खर्चा भी कर रही है, कैंपेनिंग भी कर रही है, उसके पास पैसा भी नहीं है इतना। वो सिर्फ क्या इस बेसिस पर जाके कह सकता है लोगों को कि मैं तुम्हारे हित के लिए काम करूंगा, मैं सही बात कर रहा हूं, तुम इसके बेसिस पर मुझे वोट दे देना। हो सकता है कुछ लोग दे भी दे, बट काफी सारे लोग इस बेस बात पर शायद ना भी दे वोट। हाँ, अगर वो जाकर कहे कि देखो मेरे मेरी जो जात है और तुम्हारी जात एक ही है, तो तुम मुझे वोट दो ताकि मैं हमारी जात की बात को आगे लेकर जाऊंगा, विच इज कास्ट एज अ बेसिस ऑफ वोटिंग। ये इंडिया में बहुत प्रेवलेंट है। क्यों? हमारा समाज अलग है, हमारे समाज में तुम्हारी तुम्हारी इंपॉर्टेंस नहीं है, बट किसकी इंपॉर्टेंस है कि तुम किस धर्म के हो, किस कास्ट के हो। ग्रुप की आइडेंटिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंडिविजुअल की आइडेंटिटी इंपॉर्टेंट नहीं है इंडिया में। क्यों? समाज ऐसा बना हुआ है, समाज के लिए ज्यादा जरूरी है। वेस्ट के समाज में इंडिविजुअल ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ग्रुप कम इंपॉर्टेंट है। ईस्ट के समाज में देखोगे ग्रुप ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंडिविजुअल कम इंपॉर्टेंट है। अब मैं कहां जाऊं? तो मैंने जब ये एनालिसिस की कि डेमोक्रेसी क्या एक्चुअली में है, एक्चुअली में लोगों के पास पावर है, मुझे पता लगा नहीं है। तो मैंने जो एनालिसिस की तो मैंने कहा ये जो मेरी थ्योरी है ये ज्यादा इस चीज को बताती है कि सच या झूठ क्या है। दैट मीन्स द पॉलिटिकल साइंस एस्पेक्ट इज मोर रिलेटेड टू द ट्रू एंड फॉल्स ऑफ एनी पॉलिटिकल फिनोमिना। बट होना क्या चाहिए? क्या ये सही है कि कुछ लोगों के पास पावर है? तुम कहोगे नहीं सही। क्यों नहीं सही? सबके पास होनी चाहिए कुछ कुछ। दैट मीन्स होना क्या चाहिए? राइट वर्सेस रॉन्ग, ये मैं यहां पर डिसाइड करता हूं। तो जैसे ही मैं बात कहता हूं, कोई भी बात ऐसी जिसमें मैं प्रिस्क्रिप्शन लेकर आ जाऊंगा कि ऐसा होना चाहिए, वैसा नहीं होना चाहिए, कास्ट सिस्टम गलत है, अनटचेबिलिटी को हटा दो, मैं पॉलिटिकल फिलॉसफी की डोमेन में आ गया। क्यों? क्योंकि मैं प्रिस्क्राइब कर रहा हूं, राइट एंड रॉन्ग में बात कर रहा हूं। अनटचेबिलिटी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, यही सही है। अब आया सवाल, क्या अनटचेबिलिटी है? वो उसका आंसर ट्रू या फॉल्स में आएगा। पॉलिटिकल साइंस ऐसे मुद्दों के साथ डील करता है, पॉलिटिकल फिलॉसफी ऐसे मुद्दों के साथ डील करता है। दोनों मुद्दे पढ़े जाएंगे पॉलिटिकल थ्योरी के अंदर, दोनों। तो मैं ये भी कहूंगा कि ये चल रहा है, और फिर मैं ये भी कहूंगा कि ये इसकी बजाय ये होना चाहिए। वुमेन आर इक्वल टू मैन, एक स्टेटमेंट है, वुमेन एंड मैन आर इक्वल। अब मैं कह रहा हूं क्या वुमेन एंड मैन आर इक्वल? अगर तुम समाज में जाओ और मैं कहता हूं मैन एंड वुमेन आर इक्वल, क्या ये इक्वल है? हाँ या ना में जवाब दोगे ना? ट्रू या फॉल्स में जवाब दोगे इसका? यस और नो जवाब होगा इसका, जो भी मानते हो आप। और अगर मैं कहूं शुड वुमेन बी इक्वल टू मैन, और इफ आई से वुमेन शुड बी इक्वल टू मैन, तो वो मैंने क्या कहा कि ये सही है वर्सेस क्या है, तो अलग अलग चीजें हैं। या फिर मैं बोल देता हूं यहां पे व्हाट ऑट टू बी, कैसा होना चाहिए, और यहां पे व्हाट इज, कैसा है। इस तरीके से हम पॉलिटिकल थ्योरी को डिलिनिएट करते हैं। अब जनरली सबको पता होता है, एक पर्टिकुलर फिलोसोफर का नाम सबको पता है, वो है प्लेटो। सुना होगा प्लेटो, प्लेटो के डिसाइपल एरिस्टोटल।
एरिस्टोटल को हिंदी में बोलते हैं एरिस्टू, तो पढ़ा जाता है। पॉलिटिकल साइंस जितने भी बच्चे पढ़ते हैं एकदम प्लेटो एरिस्टोटल उनको आता होता है। जनरली स्टार्टिंग करते हैं एकदम एंथुजियाज्म से, फिर बीच में छूट जाता है, आगे का मिस हो जाता है। बट प्लेटो एरिस्टोटल का नाम सबने पता, सबको पता है। अब प्लेटो एक ऐसा इंसान है जिसने हमें क्या सिखाया, जिसने पूरा का पूरा ये स्कूल ऑफ थॉट को एस्टेब्लिश किया है। उसने हमें ये सिखाया है सही को जानना और सही करना। उनका लेना देना यहां बिल्कुल भी नहीं है। क्यों? क्योंकि वो क्या करते थे, आइडिया में बात करते थे, ऐसा होना चाहिए, पिताजी बात करेंगे तुम्हारे, ऐसा होना चाहिए, तुम अच्छे से नहीं पढ़ रहे। अरे आपको क्या पता मैं पढ़ रहा हूं, वो कहेंगे नहीं नहीं लिख के पढ़ो, तुम्हें प्रिस्क्राइब करते रहेंगे, राइट एंड रॉन्ग बताते रहेंगे, टीचर बताता रहेगा। प्लेटो ने कहा था आइडिया जो दिमाग में चल रहा है ना, एक काम करते हैं, बैठते हैं चेयर पर, बैठते हैं आराम से, सोचते हैं, सोचेंगे और फिर बताएंगे। ये प्लेटो ने किया, सोचा, जब सोचा तो आ गई फिलॉसफी। फिलॉसफी कहां से आती है, सोचने से, जब देखा तो आती है साइंस। न्यूटन ने देखा, प्लेटो ने सोचा, पॉलिटिकल फिलॉसफी, पॉलिटिकल साइंस। वही साइंस को हमने बस पॉलिटिक्स के डोमेन में लगा दिया, है तो साइंस एट द एंड ऑफ द डे, देख के बताओ। प्लेटो ये कर रहा था, एरिस्टोटल प्लेटो का डिसाइपल है, उसके अंडर उसने पूरी पढ़ाई की। देन व्हाट एरिस्टोटल सेड, लेट्स डू दिस। एरिस्टोटल बिकेम द फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस, प्लेटो इज द फादर ऑफ पॉलिटिकल फिलॉसफी। ही सेड तुम सोच तो बहुत रहे हो, बट जो हो रहा है वो भी तो बताओ। दे बोथ दे रिप्रेजेंट एवरीथिंग विच इज देयर इन पॉलिटिकल साइंस, बिकॉज वील कीप ऑन फाइटिंग विद दिस। वॉट इज मोर इंपॉर्टेंट, वॉट गोज ऑन इन द हेड एंड विच टेल्स अस वॉट नीड्स टू बी डन, और वॉट इज मोर इंपॉर्टेंट इज हाउ थिंग्स आर एंड इनकॉर्पोरेटिंग देम इन टू आर थ्योरी और डूइंग द एनालिसिस एज पर दैट। दिस इज पोलिटिकल साइंस, एंटायर थिंग, एंटायर पेपर वन पार्ट इज अबाउट दिस। प्लेटो, एरिस्टोटल, टू मोस्ट इंपॉर्टेंट फिगर्स, स्टार्टिंग टू इंपॉर्टेंट स्कूल्स ऑफ थॉट विद इन पोलिटिकल थ्योरी, वन पोलिटिकल फिलोसफी, वन पोलिटिकल साइंस। द पीपल विच वील स्टडी आफ्टर दिस, द स्कॉलर्स, द पोलिटिकल साइंटिस्ट विच वील स्टडी विल ईदर बी क्लासिफाइड हियर और विल बी क्लासिफाइड हियर, एंड डिपेंडिंग ऑन दैट दे विल कीप ऑन गिविंग देयर थ्योरीज विच विल बिकम देयर थॉट। वेस्टर्न पोलिटिकल थॉट स्टार्ट विद 5th century BC इन द आइडियाज ऑफ प्लेटो। ही सेड आइडिया इज मोर इंपॉर्टेंट, लेट्स थिंक, एंड आफ्टर थिंकिंग ही डिवाइज्ड मेनी मैकेनिज्म्स, ही केम टू सम कंक्लूजन्स विच बिकेम द थॉट ऑफ प्लेटो विच इन्फ्लुएंस द एंटायर वेस्टर्न वर्ल्ड, इट इन्फ्लुएंसेज आर ईस्टर्न वर्ल्ड ऑल्सो। वेन एवर वील टॉक अबाउट थॉट वील डिवाइड इट, कौन से युग का थॉट है, किसका है, वेस्ट का है, वेस्ट में भी कब का है, पुराना है या आजकल का है, ईस्ट में कब का है, पुराना है, आज का है। दिस वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट, दिस कैन बी एंशियंट, दिस कैन बी मॉडर्न, दिस कैन बी कंटेम्प्रेरी। सिमिलरली द इंडियन पॉलिटिकल थॉट कैन बी एंशियंट इंडियन पॉलिटिकल थॉट, कैन बी मॉडर्न इंडियन पॉलिटिकल थॉट एंड कैन बी कंटेम्प्रेरी इंडियन पोलिटिकल थॉट। कंटेम्प्रेरी का मतलब, एंशियंट का मतलब, मॉडर्न का मतलब, आई एक्सप्लेन एवरीथिंग। नाउ इफ आई टॉक अबाउट द एंशियंट टाइम्स, एंशियंट को बोला जाता है क्लासिकल पोलिटिकल थ्योरी। जो भी एंशियंट टाइम में हुआ, जितना भी थॉट आया, वेस्ट में आया, ईस्ट में आया, क्लासिकल पॉलिटिकल थ्योरी बोलेंगे उसको। एंशियंट पॉलिटिकल थॉट, क्लासिकल पॉलिटिकल थ्योरी, वेस्ट में वी आर इंटरेस्टेड विद द वर्क्स ऑफ प्लेटो, एरिस्टोटल। दिस इज व्हाट इज इन द सिलेबस,
इसके अलावा लेटर ऑन सेंट ऑगस्टीन भी आए, बट वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन हिम बिकॉज इट्स नॉट पार्ट ऑफ द सिलेबस. वेन एवर आई रेफर टू दिस काइंड ऑफ अ पोलिटिकल थॉट, आई कॉल इट क्लासिकल पोलिटिकल थ्योरी. वेन एवर आई विल कम टू द मॉडर्न टाइम्स, आई विल कॉल इट मॉडर्न पोलिटिकल थ्योरी. वॉट इज मॉडर्न? कैन एनीबडी टेल मी वॉट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड मॉडर्न? मॉडर्न का मतलब क्या होता है? कंटेम्प्रेरी मतलब? ऑल्दो वी डोंट हैव स्पेसिफिक मीनिंग कि कंटेम्प्रेरी क्या होगा, बट जनरली कंटेम्प्रेरी इज द लास्ट 50 to 100 ईयर्स. दैट इज वॉट कंटेम्प्रेरी इज. मॉडर्न समथिंग विच स्टार्ट विद ब्रॉडली द 5th century AD एंड कंटिन्यूज टिल द 20th एंड इवन द 21st century AD. यहां पर जो चल रहा था इसको मॉडर्न कहा. अभी लास्ट 50-100 साल में क्या है? ये कंटेम्प्रेरी है. और जो यहां पर चल रहा था क्लासिकल, दिस इज द 5th century BC, 4th century BC, लार्जली फ्रॉम दीज टाइम्स टू द टाइम्स ऑफ हिस्ट्री में. मिडिवल कब से स्टार्ट होता है? मिडिवल टाइम्स हिस्ट्री में कब से स्टार्ट होते हैं? मुगल से पहले स्टार्ट हो जाते हैं, पोस्ट गुप्ता स्टार्ट हो जाते हैं. हाँ, 6th century AD, 7th century AD, दी हर्षवर्धन, राइट, उस समय शुरू हो जाते हैं. जब हम एंशियंट की बात करते हैं, वी आर इंटरेस्टेड इन 5th, 4th century BC टिल लार्जली द 3rd, 4th century AD. आफ्टर दैट मिडिवल टाइम स्टार्ट, बट वहां पर कोई पॉलिटिकल थ्योरी की डेवलपमेंट नहीं है. फिर डेवलपमेंट आती है 15th century में. ऑन द लेटेस्ट वंस वी विल से दे आर कंटेम्प्रेरी पॉलिटिकल थ्योरी. दैट इज हाउ वी विल डिवाइड इट. फाइन, क्लासिकल पॉलिटिकल थ्योरी had a lot of this component. Which component? Philosophy component. पुराने समय में ज्यादा बात किसकी होती थी? सोचो, आइडिया दो, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए. आज के समय मॉडर्न कंटेम्प्रेरी ज्यादा ये बात करता है क्या है आज के दिन में. क्यों? हम साइंटिफिक हो चुके हैं अब. पर यह भी नहीं है कि पुराने समय में क्या सिर्फ, if we are talking about the older times, ancient classical political theory, I am saying political philosophy was more important and most of the works were done in political philosophy. But ऐसा भी नहीं है कि political science था नहीं. क्यों? प्लेटो का एरिस्टोटल ने ही तो बताया कि तुम ज्यादा सोच रहे हो, थोड़ा देखो भी तो क्या हो रहा है. तो political science तब भी थी, बस आज वो साइंटिफिक कंपोनेंट ज्यादा है, पहले फिलोसफिकल कंपोनेंट ज्यादा था. दोनों कंपोनेंट को हम हमेशा साथ लेकर चलेंगे और हम इस पे भी डिबेट करेंगे कौन सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा नहीं इंपॉर्टेंट. अगर इस बार का क्वेश्चन पेपर देखा था तुम में से किसी ने, तो सवाल आया था इंपेरिकल पोलिटिकल थ्योरी. इंपेरिकल, इंपेरिकल समझते हो? इंपेरिकल ये वर्ड है. Empirical मतलब something which can be sensed. Sensory organ से जो मिलता है वो empirical होता है. जो कि क्या मिलेगा तुम्हें? यहां मिलता है. ये empirical होती है. Empirical मतलब का मतलब आपने देखा अपने sensory organ से और उसके बाद आपने उसके ऊपर action लिया. Online students, are you with me? Okay, Nitin is asking, religion and culture both are different. How much? I'll tell you, wait for it. थोड़ा सा रुको इस question के लिए. रिलीजन ऑर्गेनाइज्ड सेट होता है, ठीक है. कल्चर उसमें से निकली हुई प्रैक्टिसेस होती हैं. रिलीजन में से ही निकली हुई होती हैं प्रैक्टिसेस. ओके, ओके. एरिस्टोटल ज्यादा साइंटिफिक था, प्लेटो ज्यादा फिलोसफिकल था. तो उसे हम फिलोसोफर बोलते हैं और उसे हम फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस बोल देते हैं, क्योंकि उसने क्या किया था, उसने देखा समाज में क्या हो रहा है और उसके बेसिस पर उसने बहुत सारी रिकमेंडेशन दी. तो इंपेरिकल का नाम याद रखना यहां, और यहां क्या रखोगे नाम याद? नॉर्मेटिव. नॉर्म समझते हो क्या होता है? नॉर्मेटिव. व्हाट आर नॉर्म्स? नॉर्म्स, एनीवन? नॉर्म्स क्या होता है?
what is this norms? Expected, okay. Societal norms. Societal norms होते हैं, cultural norms होते हैं. How one should behave? Very good. How one should behave? They are rules for conduct. कैसे behave करना चाहिए तुम्हें? Norms बना दिए जाते हैं. कि बेटा, पापा से ऊंची आवाज में बात मत करना. ये किसने बनाया? किसने बनाया ये? आ गया ना? आया ना? अंग्रेज आए थे, उन्होंने टेबल मैनर्स बना दिए थे. टेबल के लिए नॉर्म्स. आए हो तो छुरी कांटे से खाना. नॉर्म बना दिया. ठीक है, बना दिया. आज की डेट में तुम कोई फॉर्मल जगह पर जाते हो, कोट पैंट पहन कर जाते हो. इंटरव्यू के लिए जाओगे, कोट पैंट पहन कर जाओगे या टाई लगा कर जाओगे. क्यों? अगर प्रोफेशनल दिखना है, प्रोफेशनल काम करने जा रहे हो, तो उसका नॉर्म है ऐसे तैयार हो गया ना. घर में जो कपड़े पहनते हो वर्सेस जो यहां कपड़े पहने, अलग है ना. क्यों? एक नॉर्म बना है कि एक फॉर्मल जगह पर जा रहे हैं, एक पब्लिक जगह पर जा रहे हैं, तो पहरावा डिफरेंट होगा. एक नॉर्म है कि बड़ों से ऊंची आवाज में बात नहीं करेंगे. रूल है. कहां से आता है? हो सकता है रिलीजन बता रहा हो सकता है रिलीजन ना बताए, और हम फिर भी कहें कि क्योंकि पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करते हैं तो ऊंची आवाज में बात नहीं करेंगे. नॉर्म है ना, रूल है. कैसे करना चाहिए वो है. और यहां पर क्या था? प्रिस्क्रिप्शन ही तो थी. वहां से वर्ड आता है नॉर्मेटिव. नॉर्मेटिव मतलब विच इज हैवी इन द रूल्स ऑफ कॉन्डक्ट, विच इज हैवी इन प्रिस्क्रिप्शन. जो माना जाता है सही, माना जाता है सही. माना तो सही, सती भी जाता था, वो गलत था. पर समाज क्या सही मान रहा है, समाज क्या रूल्स प्रिस्क्राइब कर रहा है, वो उस समाज के उस एरिया के नॉर्म्स बन जाते हैं. वहां से वर्ड आता है नॉर्म्स. और जैसे ही हम नॉर्मेटिव पॉलिटिकल थ्योरी करते हैं बात, तो नॉर्मेटिव पॉलिटिकल थ्योरी का मतलब प्रिस्क्रिप्टिव पॉलिटिकल थ्योरी, जो बताती रहेगी ऐसा करना, ऐसा करना, ऐसा करना. ये वाली थ्योरी ना प्रिस्क्रिप्टिव नहीं होती. ये कहती है मैं बस डिस्क्राइब कर रहा हूं, जिसे बोलते हैं डिस्क्रिप्टिव. मैंने तुम्हें बता दिया कि समाज जो चल रहा है ना, वो एलीट्स के द्वारा चल रहा है. और इन्होंने क्या कहा? सबके पास पावर होनी चाहिए. सो दे बिकेम प्रिस्क्रिप्टिव. नॉर्मेटिव का मतलब होता है प्रिस्क्रिप्शंस, नॉर्म्स एस्टैब्लिश करना. और यहां पर मतलब है मैंने बस डिस्क्राइब कर दिया क्या हो रहा है. मैं ये नहीं बता रहा आगे क्या करना है, मैं बस ये बता रहा हूं हो ऐसे रहा है. तो हो क्या रहा है? 5 लाख बच्चे पीटी लिखने आएंगे, उसमें से 13,000 पीटी क्लियर करेंगे. 13-12 व्हाटएवर भी देखिए, होता ऐसे है. अब तुम नया कोई स्टूडेंट आएगा, हम उसको प्रिस्क्राइब करेंगे मेहनत करो तो हो जाएगा. राजेंद्र नगर में रहते हो तुम सब लोग? वेयर आर यू लिविंग? बट दैट मीन्स मतलब यहां पर आसपास रहते हो. एक फ्लैट में मान लो 4 रूम है, 4 लोग रह रहे हैं. प्रोबेबिलिटी क्या कहती है? 4 में से एक का ही होगा, होगा. पर चारों को कहा जाएगा मेहनत करो हो जाएगा. हम प्रिस्क्राइब करते रहेंगे, वो भी तो जरूरी है, नहीं तो होप कैसे रहेगी? तुम ये देखो ना, होप ही नहीं रहेगी लाइफ में अगर तुम्हारे पास कुछ स्टैंडर्ड नहीं बना हुआ सेट कि मुझे वहां तक जाना है. मैंने कह दिया भाईचारा होना चाहिए, प्रीएम्बल में लिख दिया फ्रेटर्निटी विल बी प्रमोटेड, है तो नहीं. धर्म के आधार पर बढ़ जाते हैं, कास्ट के आधार पर बढ़ जाते हैं. बट वो नहीं होगा तो मैं एफर्ट किस डायरेक्शन में मारूंगा? मुझे नॉर्म्स चाहिए, मुझे राइट एंड रॉन्ग चाहिए, ताकि मैं उस डायरेक्शन में चलता रहूं. वो बात और है कि अभी कुछ और है, मुझे वो भी चाहिए, बहुत जरूरी है वो. तो वो नहीं होगा. पर लोग कहते हैं अरे छोड़ो ये सब, क्या मैटर करता है, जो है उससे मतलब रखो, उसी में जियो. कहने को तो अगला जन्म भी हो सकता है, कहने को अगले जन्म में गड़बड़ हो जाएगी तो इस जन्म में सही कॉन्डक्ट रखना, कर्मा. पर किसने देखा है?
तो दूसरा स्कूल ऑफ थॉट आता है, कहता है जो है उसी में जी लो, नहीं दिख रहा हमें नहीं पता, बट उससे प्रॉब्लम क्या होगी, अनएथिकल कॉन्डक्ट भी प्रमोट हो जाएगा, तो ये भी प्रॉब्लम है। बट वो कह रहे हैं तुम सच्चाई तो बता नहीं रहे, तुम धर्म कह रहा है ऐसे करना तो स्वर्ग मिलेगा, ऐसे करोगे तो अगले जन्म में कीड़े मकोड़े बन जाओगे, तो कर्म ठीक करना। दूसरा आगे कह रहा है तुम्हें क्या पता अगला जन्म होगा, तुम्हें पता है अगला जन्म होगा? वो कहता नहीं पक्का तो मुझे भी नहीं है। तो कहता जो दिख रहा है बस वही है ना, मजा करो। वो भी ठीक है, बात बात तो वो भी गलत नहीं है, दोनों चाहिए, मुझे दोनों चाहिए, दोनों मिलेंगी। इस तरीके से हम पॉलिटिकल थ्योरी को पहले तो डिफाइन करते हैं, करना क्या चाहती है पॉलिटिकल थ्योरी, इन मुद्दों के साथ छेड़खानी करना चाहती है, इन मुद्दों को पे और सवाल उठाना चाहती है कि ऐसा है तो होना चाहिए, होना चाहिए की बात कर रहे हो तो जो है उसकी भी तो बात करो, तो अकेला सोचते मत रह जाना, जो है वो भी जरूरी है। क्योंकि जब से देखो साइंस आई, साइंस ने हमें क्या कहा, जो है उसके बेसिस पर मैंने पूरा का पूरा वर्ल्ड बना दिया है आज की डेट में। आज का जो मेरा वर्ल्ड है वो किसके बेसिस पर चलता है, जो इतनी एडवांसमेंट हुई है वो इस बेसिस पर है ना कि मैंने देखा चीजें कैसे हो रही है और वहां से सीख कर मैंने अपने सिस्टम बनाए पूरे के पूरे। तो जैसे ही मुझे दिखा कि अगर एक सैटेलाइट को एक ऑर्बिट में डाल दोगे और उसको एक वेलोसिटी दे दोगे तो वो घूमता ही रहेगा, अरे वो घूमता रहेगा तो मेरा कम्युनिकेशन सिस्टम बन गया पूरा का पूरा, जिसके बेस पर ऑनलाइन वाले स्टूडेंट्स लेक्चर देख रहे हैं, बना दिया ना मैंने। तो मैं आज की डेट पे साइंस को बहुत ज्यादा प्रेफरेंस देता हूँ, क्यों? क्योंकि उसने जिंदगी बदल दी है, जिंदगी का नजरिया बदल दिया है, जिंदगी जीने का तरीका बदल गया है सबका, बहुत बड़ी बहुत बड़ा चेंज है, ह्यूमन एग्जिस्टेंस का बहुत बड़ा चेंज है। बट वो तब आया जब हमने इस कंपोनेंट के ऊपर बहुत ज्यादा सोचा। न्यूटन, हम कहते हैं ना न्यूटन ने देखा कि सेब गिरा, उसने सोचा सेब क्यों गिरा, क्योंकि उसको दिखा ना सेब गिरा, तो उसने शुरुआत किया और फिर सिस्टम बना दिया पूरा का पूरा, न्यूटन्स लॉज बन गए। फिर बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आज की डेट में देखना आपको हमेशा ट्रू फॉल्स वाले लोग ज्यादा मिलेंगे, क्योंकि वो कहते हैं अरे यार तुम ना रैशनल बनो, साइंटिफिक बनो, क्या तुम बातें कर रहे हो रिलीजन की, क्या तुम बातें कर रहे हो ऐसा होना चाहिए, जिंदगी में ऐसा नहीं होता, इतने असूल रख के क्या करोगे, जिंदगी में असूल नहीं काम आते। मिर्जापुर का थर्ड सीजन आ गया है, देख लिया है? पंडित जी असूलवादी हैं बहुत ज्यादा, अभी उनको जेल हो गई है और वो जेल में शायद ये रियलाइज कर रहे हैं बहुत ज्यादा असूल भी से भी कहीं नहीं जाते, क्यों? दिख रहा है ना कुछ और हो रहा है, कब तक उसूल को पकड़ के बैठा रहूंगा और मार खाता रहूंगा, बट उसूल छोड़ दिए तो जो मैं हूं वो ही नहीं रहूंगा, मेरी एक एग्जिस्टेंस है, मेरा एक वजूद है, वो उसूल से आता है तुम्हारे, तुम्हारा उसूल है कि पंचुअल हो, पूरे 12 बजे पहुंच गए थे, तुम्हारा उसूल है ना, देखेंगे कल भी रहता है तुम्हारा उसूल कि नहीं, बट मान लेते हैं तुम्हारा कैरेक्टरिस्टिक है, तुम्हारी एक आइडेंटिटी का पार्ट है कि मैं पंचुअल रहूंगा, मैं ऑनेस्ट हूं, मैं झूठ नहीं बोलूंगा। जिस दिन तुमने डिसऑनेस्टी दिखाई, झूठ बोलना शुरू किया, तुम्हारे दोस्त कहेंगे इस पे ये क्रेडिबल इंसान नहीं है, इस पे ट्रस्ट नहीं कर सकते, तुम्हारे रिलेशनशिप खराब हो जाएंगे। तुम्हें इस नजरिए से अब चीजों को देखना है। अब बिफोर वी मूव फॉरवर्ड, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड दैट वेन वी टॉक अबाउट पोलिटिकल थ्योरी एंड वेन वी टॉक अबाउट क्लासिकल मॉडर्न एंड कंटेम्प्रेरी पोलिटिकल थ्योरी, वी आर वेरी मच इंटरेस्टेड We are very much interested in this aspect in the initial times. We will not be starting with this. अगर हम प्लेटो स्टार्ट करते तो हम यहां से स्टार्ट करते हैं, हम आइडियोलॉजी स्टार्ट करेंगे तो हम यहां से स्टार्ट करेंगे। इसीलिए आई वॉन्ट यू टू टेल मी वॉट इज द मीनिंग ऑफ मॉडर्न। मॉडर्न एज चल रही है मतलब क्या है? तुम मॉडर्न हो? मोहित इज सेइंग इन अदर वर्ड्स पोलिटिकल फिलोसफीज एक्सपेक्टेशंस पोलिटिकल साइंसेज रियलिटी। वेरी गुड, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली गुड।
मॉडर्न क्या होता है ये बताओ मेरे को, फिर हम देखेंगे कि तुम मॉडर्न हो, मैं मॉडर्न हूं, कौन कौन मॉडर्न है, फिर ये देखेंगे, क्योंकि मॉडर्न एज चल रही है, मॉडर्निटी है। मोर टिल्टेड टुवर्ड्स साइंस, ओके, साइंटिफिक एंड रैशनल, वेरी गुड, साइंटिफिक एंड रैशनल, ओके। व्हेन वी टॉक अबाउट मॉडर्निटी, हैव यू हर्ड द वर्ड्स रेनेसा एंड व्हाट्स रेनेसा, रेनेसा, रिफॉर्मेशन, रैशनलिज्म, दे ऑल गो हैंड इन हैंड, although it started with the area of arts and literature, but then it percolated to all spheres of life and it changed the way in which we live life. Isko kehte hain enlightenment ki age hai, suna hai renaissance or enlightenment. What is enlightenment? Enlightenment kya hai? Moksh mil gaya, ha? We developed a habit of asking question. Enlightenment, modern, Vivek is saying modern is the age of enlightenment. Now when we talk about enlightenment, we'll be assigning characteristics to modernity. Ki modernity hoti kya hai, jiska ek characteristic hai ki we are scientific, jiske wajah se aage jaakar kya hua, industrial revolution aaya. Ek element hai that we are rational. बिकॉज वी आर रैशनल, तो हमने बात की इंडिविजुअल के अधिकार होने चाहिए, इन अधिकारों में हमारे पास लिबर्टी होनी चाहिए, अधिकार ये है कि हम सब बराबर हैं. Why we became rational? Rational means we can use our logical faculties, हम उनको use कर सकते हैं, पहले को नहीं करते थे. एनलाइटनमेंट इज समथिंग चेंज टूवर्ड्स नो मॉडर्न, जो होता है ना, मॉडर्न का मतलब होता है चेंज, मॉडर्न का मतलब है चेंज, समथिंग विद चेंजेस. क्योंकि अगर देखोगे ना, एक होता है मॉडर्निटी, मॉडर्न वर्सेस क्या होता है ट्रेडिशनल, ऑपोजिट से देखो, मॉडर्न का ऑपोजिट क्या है, ट्रेडिशनल. ट्रेडिशनल मीन्स समबडी विच इज नॉट वेरी ईगर टू चेंज, समबडी विच वॉन्ट्स कि जो जैसा चल रहा है वैसा चलने दो, जिसको बोलते हैं स्टेटस कोइज्म. कि स्टेटस कोइस्ट है, स्टेटस कोइज्म, ये वर्ड भी हम बार बार यूज करेंगे, ठीक है. नाउ मॉडर्न इज हु इज इंक्लाइन टुवर्ड्स चेंज. चेंज क्या हो रहा है, साइंस आ रही है, चेंज क्या हो रहा है, हम रैशनल बन रहे हैं, लॉजिक यूज कर रहे हैं. पहले क्या करते थे, पहले धर्म बता देता था, पाप किए हैं बेटा तो पिलग्रिमेज करनी पड़ेगी, धुल जाएंगे तो हो सकता है कि अगले जन्म में कीड़े मकोड़े मत बनो, हो सकता है, जो मानते हैं इसमें कि रीबर्थ होता है, कुछ स्कूल्स ऑफ थॉट मानेंगे रीबर्थ होता है, कुछ स्कूल्स ऑफ थॉट नहीं मानेंगे. हम फिलॉसफी की भी बात करेंगे, हम रिलीजन को भी इंट्रोड्यूस करेंगे बीच में कि रिलीजन्स क्या कहते हैं. और जैसे हिंदुइज्म के अंदर आपको बहुत सारे स्कूल्स ऑफ थॉट मिलते हैं, नास्तिक स्कूल ऑफ थॉट, आस्तिक स्कूल ऑफ थॉट. सिमिलरली अगर हम बुद्धिज्म, जैनिज्म की बात करते हैं या इस्लाम की बात करते हैं, तो हम ये भी देखेंगे वो क्या कहते हैं, ताकि, और चाहे क्रिश्चियनिटी हो, चाहे इस्लाम हो, चाहे बुद्धिज्म, जैनिज्म, हिंदुइज्म हो, कहीं ना कहीं वो एक रूल प्रिस्क्राइब कर जाते हैं और एक्सपेक्टेशन होती है आप उसी तरीके से चलो. हम सवाल उठा रहे हैं, वी आर क्वेश्चनिंग. क्वेश्चन करना बहुत बड़ी चीज है, वो क्वेश्चन करना is a part of enlightenment age, that we started questioning. And इसमें एक बहुत important element था, हम rational बन गए, logical, अपना logic लगा के, धर्म ने बताया झूठ नहीं बोलना चाहिए, तुमने मान लिया, बड़ी अच्छी बात है, हमने खुद का दिमाग लगाया कि झूठ नहीं बोलना चाहिए, नहीं तो credibility चली जाएगी. पहली बारी में religion told us don't lie, हमने वो भी माना, हमने कहा रिलीजियस एथिक्स, रिलीजन ने बताया था सही और गलत क्या है. मैंने मॉडर्निटी में एंटर किया, मैंने कहा मैं खुद से दिमाग लगाकर, अपना लॉजिक लगाकर भी इस कंक्लूजन पर पहुंच सकता हूं कि झूठ नहीं बोलना चाहिए. सेक्युलर एथिक्स, ये कंसेप्शन ऑफ राइट एंड रॉन्ग में रिलीजन का रोल नहीं है, मैंने ही अपना दिमाग लगाकर निकाल ली. सेक्युलर एथिक्स बोलते हैं इसको,
ये स्टार्ट हुआ। इसीलिए मॉडर्निटी देखेंगे तो सेक्युलरिज्म भी आएगा साथ में, देखना। कि सेक्युलरिज्म सुना है, वर्ड सुना होगा, इसको डिटेल में करेंगे हम तो। यस, ट्रेडिशनल कंजर्वेटिव एक ही बात है। कंजर्वेटिव जब कहते हैं वो भी मॉडर्निटी का ऑपोजिट ही है। कंजर्वेटिव होना, ट्रेडिशनल होना एक ही बात है, स्टेटस क्वेस्ट होना मतलब। तो जो आज की डेट में कहेगा ना महिलाओं को इतने अधिकार नहीं मिलना चाहिए, तो तुम कहोगे सर कंजर्वेटिव मत बनिए। अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग हियर इज वी आर नॉट सेइंग कंजर्वेटिव एंड ट्रेडिशनलिस्ट पीपल आर रॉन्ग। ऑल वी आर सेइंग इज दे आर नॉट इन फेवर ऑफ दीज चेंजेस। दोज हु आर इन फेवर ऑफ चेंजेस वील कॉल देम मॉडर्न है। मॉडर्न में फिर आगे हम उनको लिबरल बना देंगे या हम उनको रेडिकल भी बना देंगे। जो एकदम चेंज चाहते हैं वो रेडिकल है। रातों रात बदल दो सिस्टम, बम फोड़कर रातों रात सिस्टम बदला जा सकता है। दुल्हन की विदाई का वक्त बदलना है। देखते हो पिक्चर विक्चर? नहीं देखा? अरे यार तुमने देखा? पुराना पिक्चर है, 16 दिसंबर, बड़ा फेमस पिक्चर है यार, 16 दिसंबर पिक्चर का नाम है। चलो देखना तुम, 16 दिसंबर को बम फोड़ना था इंडिया में पाकिस्तान ने, 16 दिसंबर उस पर पिक्चर बनी थी, उसमें न्यूक्लियर वेपन का पासवर्ड था, दुल्हन की विदाई का वक्त बदलना है। और देखो नितिन ने देखी है, ठीक है। पिक्चर विक्चर भी देखेंगे क्लास में, टेंशन मत लो तुम। बस देखेंगे नहीं, मेंशन करूंगा, देखना तुम घर जाकर, जरूरी होता है पिक्चर देखना, रिलेट हो जाता है। वैसे ये सब क्या किताबों विताबों में लिखा है, पिक्चर से रिलेशन मैं बता दूंगा, किताब वाला तुम पढ़ लेना, घबराना नहीं है, ठीक है? तुम घबराना मत, करवाएंगे, सब करवाएंगे तुम्हें। मॉडर्निटी स्टार्ट हो रही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों बहुत इंपॉर्टेंट है? कंसेप्शन ऑफ राइट्स आ रहा है। कंसेप्शन ऑफ राइट्स क्या है? कि इंसान के अधिकार है। जब ये बात कही तो कहते अरे ये तो ब्लास्फेमी है, ये क्या कर रहे हो, इंसान के अधिकार है, ये बहुत बड़ी बात थी। तुम्हारे आज की डेट में अधिकार है, उस समय कह रहे हैं तुम्हारे अधिकार है, ये बहुत बड़ी बात है। राइट्स ऑफ मैन, क्योंकि राइट्स होते नहीं थे। मैन एंड वुमेन आर इक्वल। तुम मुझे ये बताओ सोसाइटीज किस पर टिकी हुई थी? कास्ट सिस्टम हमारी, हायरार्की, इनइक्वालिटी। इनइक्वालिटी में वुमेन भी आती थी, नहीं वुमेन को अधिकार नहीं है वेद पढ़ने का। रिलीजन उठा लो कोई भी, वुमेन आर नॉट गिवन इक्वल स्टेटस। हमारे यहां भी ऐसी प्रैक्टिसेस थी, कई जगह मिला भी है, कई जगह नहीं भी मिला। बट इन एक्सेस टू एजुकेशन वुमेन वर नॉट गिवन एक्सेस टू एजुकेशन, दलित्स वर नॉट गिवन एक्सेस टू एजुकेशन। इनइक्वालिटी नॉर्म था, नॉर्म कि कुछ लोग कम इक्वल हैं बाकियों से, ये माना जाता था और इसके बेस पर पूरा समाज चलता था। एक प्रिविलेज सोसाइटी है, एक अनप्रिविलेज सेक्शन है सोसाइटी का। एक एलीट्स हैं, एरिस्टोक्रेट्स हैं या नोबल्स हैं, किंग के साथ उठने बैठने वाले लोग हैं, और एक प्रजा है। तो पिक्चर देखोगे ना, प्रजा नीचे बैठ रही है, नोबिलिटी ऊपर बैठी है, किंग की कुर्सी सबसे बड़ी है। हायरार्की है? नहीं होगी। इनइक्वालिटी है, इनइक्वालिटी नॉर्म था। फिर तुमने कहा सब मैन बराबर है, सबसे पहले तो उधर लड़ लिए वो कहते हैं अरे व्हाइट एंड ब्लैक बराबर है, ये कैसी बात कर दी तुमने? सिस्टम स्लेवरी पे चल रहा था पूरा का पूरा। तुमने कहा मैन ऑफ कलर एंड व्हाइट पीपल दे आर इक्वल, विद्रोह हो गया वहां पे, पूरी सिविल वॉर हो गई। इब्राहिम लिंकन ने क्या किया था? इब्राहिम लिंकन ने स्लेवरी को हटाया था, जिसके लिए मार दिया गया उनको। स्लेवरी क्या है? रेसिज्म है, इनइक्वालिटी है, जो कि सिस्टम का पार्ट है। आज की डेट में करके दिखाओ, उस समय उनको वो ठीक लगता था, क्यों? वहां का सिस्टम था। वो सिस्टम बदला जा रहा है मॉडर्न टाइम्स में, कह रहे हैं हम बराबर हैं, हमारी सबकी लिबर्टी है, हमारे सबके अधिकार हैं, विमेन एंड मैन आर इक्वल, ये सब बातें आ रही हैं। ब्लैक ही थे क्योंकि
रेसिज्म का आइडिया, बिल्कुल एब्सोल्युटली, कि ये रेस, हम एज अ रेस वी आर सुपीरियर टू द अदर रेस. कहीं ना कहीं वो आइडिया ब्रिटिशर्स ने इंडिया में भी लाया, वी आर अ सुपीरियर रेस. ये आइडिया हिटलर ने भी आगे लेकर गया कि आर्यन रेस है हम सुपीरियर है, एंड ज्यूज आर इंफीरियर. एंटी सेमिटिज्म, किलिंग ऑफ ज्यूज, रेसिज्म का आइडिया है. स्लेवरी भी रेसिज्म का आइडिया था. अब जो आइडिया रेसिज्म का एज सच है ना, वो आगे जाकर पॉलिटिकल डायमेंशंस ले लेता है. तो जब भी कोई चीज पॉलिटिकल होती है ना, फिर उसके बाद उसका रेस का मैटर नहीं करता है, कास्ट मैटर नहीं करती, फिर पावर इक्वेशंस आ जाती. वाइट वाइट में भी तो लड़ाई है. जैसे हिंदुइज्म में एक तो क्या है प्रॉब्लम, कास्ट की, अपर कास्ट लोअर कास्ट. अपर कास्ट में भी तो आपस में फिर जातियां बटी हुई हैं, जिनका आपस में भी पावर इक्वेशन चलती है, किसके पास ज्यादा जमीन है, किसका स्टेटस ज्यादा है, किसके पास पॉलिटिकल पावर ज्यादा है. वो पावर इक्वेशंस हैं, उस पर बाद में आएंगे. नाउ वी आर सेइंग मॉडर्न टाइम्स व्हेन वी आर गेटिंग एनलाइटेंड. एनलाइटनमेंट कैसे आई, साइंटिफिक ओरिएंटेशन जब आई तो हमने कहा नहीं, जो हमें समंदर दिख रहा है उसके आगे क्या लगता था, उसके आगे तो खाई है जितना समंदर दिख रहा है. फिर कुछ लोगों ने थोड़ा सा साहस दिखाया और कहे हम जाते हैं आगे. जब जाके देखा तो घूम गए, तो पता लगा अर्थ तो गोल है, और घूम के एक पहुंच गया अमेरिका और एक आ गया इंडिया. एक बना कोलंबस, दूसरा बना वास्को डी गामा. पर पहले यू हैव टू ओवरकम दिस आइडिया दैट जहां तक समंदर दिख रहा है उसके आगे भी कुछ है. जब एक्सप्लोरेशंस हुई तो एज ऑफ डिस्कवरी बोला जाता है इसको, कि डिस्कवर कर रहे हैं. और कोलंबस किस लिए निकला था, कोलंबस इंडिया को ढूंढने निकला था, सी के रूट के थ्रू निकला था. उससे पहले जो स्पाइस रूट था जिसके थ्रू ट्रेड होता था वो तो एग्जिस्ट करता है. वो कह रहा है समंदर के रूट के थ्रू भी पहुंच सकते हैं क्या, पर पहले उसके लिए सोचना तो पड़ेगा ना कि इसके आगे कुछ है. ये वो टाइम है एनलाइटनमेंट का, ये एराज है, ये पूरी सेंचुरी है एक, जिसमें हम इन आइडियाज के साथ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं. पीपल आर बिकमिंग मोर रैशनल, पीपल आर क्वेश्चनिंग थिंग्स, पीपल आर बिकमिंग साइंटिफिक. देयर इज अ सर्टन फील्ड ऑफ स्टडी विच इज गोइंग ऑन. गैलीलियो काम कर रहा है, कॉपरनिकस काम कर रहा है, अगर वो कुछ बता रहे थे, उनका उन्होंने जो बताया उसको मान नहीं रहे थे सच है. कि अगर चर्च कह रहा है कि अर्थ इज द सेंटर एंड सन रिवॉल्व अराउंड इट, तो वो सच था. जिसने उसको क्वेश्चन किया उसको डंडा पड़ेगा. क्वेश्चन हो रहा है अब तो एस्टैब्लिश्ड अथॉरिटी को क्वेश्चन जैसे किया, यहां से हमने कहा हम अब रैशनलिज्म की तरफ जा रहे हैं, अपने लॉजिक को लगाने की तरफ जा रहे हैं. और कैसे दिखा रहे थे, जो हमें दिख रहा था. हम साइंस को इनकॉर्पोरेट कर रहे थे, साइंस को इनकॉर्पोरेट किया तो रिलीजन ने बैकसीट ले ली. दिस इज वॉट वी स्टार्टेड डूइंग. ये मॉडर्निटी का स्टार्टिंग है. और जैसे ही हमने ये किया तो हमने पूरे के पूरे सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल रिलेशनशिप्स को बदल दिया इंडिविजुअल के. सबसे पहला जो आइडिया आया था इस मॉडर्निटी में, सबसे पहला पॉलिटिकल आइडिया, वो आया लिबरलिज्म का. कि कुछ लिबरलिज्म जैसी नाम की चीज है, कुछ विचारधारा है. क्या विचारधारा है उस पर आएंगे. हम साइंटिफिक हो रहे हैं, हम डिस्कवरी कर रहे हैं, हम साइंटिफिक हो रहे हैं, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की तरफ जा रहे हैं, हम रैशनल हो रहे हैं, तो हम इंडिविजुअल के राइट्स, लिबर्टी, इक्वालिटी की बात कर रहे हैं. यहां से आपका मटेरियल वर्ल्ड चेंज हो रहा है, यहां से आपका सोशल वर्ल्ड चेंज हो रहा है. और जैसे ही आप यहां पे एसर्शन करोगे, अब आप क्या करोगे, पॉलिटिकल वर्ल्ड भी चेंज करोगे. कैसे, आप रैशनल हुए, आपने कहा पावर का ट्रांजिशन कैसे होता था, किंग टू किंग, किंग किंग का बेटा, उसका बेटा, उसका बेटा. आज की डेट में क्या होता है, पावर का ट्रांजिशन कैसे होता है, इलेक्शन. 5 साल में आए मोदी जी दोबारा तो ठीक, नहीं आए तो कोई और. पहले तो नहीं होता था ऐसा. पहले हम कहते थे मोनार्की है, एक किंग है और उसके बेटे को ही राजगद्दी मिलेगी. अगर कोई और ले लेता था, पिक्चर में देखा होगा, बोला जाता था यू हैव यूसर्प्ड पावर,
तुमने गलत तरीके से पावर ले ली है, तुम्हारा अधिकार नहीं है। पूरा सिस्टम यह मानता था गद्दी किसकी है, बेटे की है, हेरिडिटरी था ना। अब मान लो हेरिडिटरी था और इसका मन किया मैं भी तो किंग बन सकता हूं, क्या प्रॉब्लम है? बट सिस्टम कहता तुम कैसे बनोगे, तुम राजघराने के ही नहीं हो, कर ही नहीं सकते। तुमने कहा ये तो गलत बात है, मोदी जी पहुंच गए ना, मोदी जी का लेना देना राजघराने से थोड़ा है। ये है आज का समय, वो था तब का समय। तुमने क्वेश्चन की पॉलिटिकल अथॉरिटी भी, तुमने मोनार्की को भी क्वेश्चन किया, तुमने कहा रिपब्लिक क्यों नहीं हो सकता भाई। तुम पॉलिटिकल डायमेंशन को भी करोगे, सोशल को भी करोगे, मटेरियल वर्ल्ड को भी करोगे, ऑल ओवर चेंज आ रहा है। तो हमने एक ब्रेक किया, किसमें ब्रेक किया, पॉलिटिकल इकोनॉमिक सोशल लाइफ इन सर्टन वे। यहां ब्रेक आ रहा है, पॉलिटिकल इकोनॉमिक सोशल लाइफ अलग से चल रही है। ये है स्टार्टिंग ऑफ मॉडर्निटी, जो हम कहते हैं कि विद द एज ऑफ एनलाइटनमेंट, विद द एज ऑफ रेनेसा, ये स्टार्ट होती है और ये चल रही है। पॉलिटिकल साइंस में 1950, 60, 70s में कुछ काम हुआ, कुछ स्कॉलर्स ने कुछ किताबें लिखी, उन्होंने जो बातें लिखी हमने उसे कहा पोस्ट मॉडर्निज्म। मतलब वो अब नया सिस्टम तैयार करने की बातें कर रही है, समझ रहे हो? हम यहां पर थे, मॉडर्न वर्ल्ड में आने वाले थे, इससे पहले कोई सिस्टम चल रहा है। यहां पर हर चीज को क्वेश्चन करके हमने सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल लाइफ को बदल दिया, फिर हम आगे बढ़ गए। आज के समय में ऐसी रिसर्च हो रही है जो कहती है ये जो पुराना पिछले 300-400-500 साल चल रहे हैं ना, अब इसके अलग सिस्टम की जरूरत है। अब हमने उस पर भी काम करना शुरू कर दिया है, जिसको हम कंटेम्प्रेरी पॉलिटिकल थ्योरी में पढ़ते हैं, जिसको हम पढ़ते हैं पोस्ट मॉडर्निज्म के अंदर, कि पोस्ट मॉडर्निज्म इज अ ब्रेक फ्रॉम मॉडर्निटी। मॉडर्निटी ही पूरी बदलो, हमारी बेसिक एनालिसिस मॉडर्निटी में रहेगी, क्योंकि पिछले 400 साल में लिबरलिज्म कब आया, पिछले 400 साल, सोशलिज्म कब आया, पिछले 400 साल, मार्क्सिज्म कब आया, पिछले 400 साल, फेमिनिज्म कब आया, अभी 70 साल पहले, गांधीज्म कब आया, अभी गांधी जी के समय, ये हमारा सिलेबस है। ये सब आइडियाज पिछले 300-400 साल के आइडियाज है। लिबरलिज्म 17th सेंचुरी में आता है एंटायर, मतलब प्रॉपरली जब इंप्लीमेंट होता है। तो हमें ये देखना है कि यहाँ पे क्या क्या हुआ, बाद में जाके हम देखेंगे, हम कहेंगे ये तो हो गया, अब बहुत इंटरेस्टिंग बातें हैं उनकी। वो कहते हैं सब झूठ बोल रहे हैं, सब झूठे हैं। लिबरलिज्म वाले कहेंगे हम सच्चाई बता रहे हैं, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तुम्हारे लिए क्या है, लिबर्टी। सोशलिज्म वाले कहते हैं हम तुम्हें सच्चाई बता रहे हैं, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तुम्हारे लिए क्या है, इक्वालिटी। फेमिनिस्ट कहते हैं ये सब झूठ बोल रहे हैं, हम तुम्हें बता रहे हैं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, अनइक्वल रिलेशन बिटवीन मैन एंड वुमेन, वही सबसे बड़ी सच्चाई है दुनिया की। पोस्ट मॉडर्निस्ट कहते हैं सब झूठ बोल रहे हैं, अलग सिस्टम बनाएंगे पूरा, देखेंगे उसको बाद में देखेंगे। बट तो हम ये करने वाले हैं, हम पहले ये देखेंगे कि यहां पर क्या बदलाव हुए। यहां हमारा मेजर पार्ट ऑफ पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है, यहां पर स्टेट कैसे बनाई गई, इंडिविजुअल के साथ क्या एस्पेक्ट्स जुड़े हुए हैं, समाज के साथ क्या जुड़े हैं, इकोनॉमी कैसे चलती है, उस सबको समझने की कोशिश करेंगे। फिर उसके ऊपर जब सवाल उठाया जाएगा, अब बताओ, देखो कोई भी सिस्टम चलता है ना, तो एक इंसान फायदे में होता है, एक नुकसान में होता है। नुकसान वाला हमेशा क्या करेगा, वो कोशिश करेगा सिस्टम को बदलने की, और जो फायदे में है वो कहेगा जैसा चल रहा है वैसा चलने दो। हमेशा होगा, फैमिली में पावर किसके पास है, फादर के पास, तो वो हमेशा चाहेगा जैसा है वैसा चले। जैसे ही वुमेन के पास पावर आती है वो स्टेटस क्वोइस्ट बन जाएगा, क्योंकि एक चेंज आ रहा है। चेंज क्यों लाया जा रहा है, क्योंकि किसी की सिचुएशन खराब है। वन सेक्शन ऑफ पीपल, अ पर्टिकुलर इंडिविजुअल, इफ दे आर एट अ डिसएडवांटेज दे विल ऑलवेज ट्राई टू चेंज द सिस्टम।
and those who are enjoying the fruits of the system, they will always try the system remains that way. ये पूरी social science है हमारी, ये struggle चलती रहेगी, ये struggle आज नहीं, ये struggle जब से human existence है तब से चल रही है और ये चलती रहेगी. अच्छी बात क्या है, from the perspective of women, women condition improve हो गई as compared to history. Why? नया हमें वुमेन को क्या मिल गई, लिबर्टी मिल गई, लिबर्टी मिल गई, बाहर जाओ काम करो, काम किया पैसा कमाया तो अपनी बात रखने की भी पावर आ गई, पहले था ही नहीं, क्या करते, कर ही नहीं सकते थे. तो वुमेन ने कहा नाउ वी आर एम्पावर्ड, पहले तो वी वर नॉट एम्पावर्ड, नाउ वी आर इमेंसिपेटेड, पहले तो वी वर नॉट इमेंसिपेटेड, नाउ वी आर लीडिंग अ बेटर लाइफ, अर्लियर वी वर नॉट. तो हमने कहा शायद ये सिस्टम ज्यादा अच्छा है पुराने समय से, ये तो अच्छा सिस्टम हो गया. सिस्टम क्या देखकर बनाना है कि क्या लोग इन जनरली बेटर लाइफ जी रहे हैं या खराब लाइफ जी रहे हैं, किसकी लाइफ बेटर हुई किसकी खराब हुई. मैं ये चाहूंगा हमेशा सिस्टम हमेशा कॉन्स्टेंटली स्ट्रगल के मोड में होता है. दलित एसर्शंस कर रहे हैं आफ्टर इंडिपेंडेंस, क्या कर लिया, पार्टी बना दी, मायावती जी बना दी ना पार्टी, स्ट्रांग हो रहे हैं, क्यों, एक्सप्लॉइटेड एंड पे थे, होंगे हम कहेंगे ठीक है अच्छी बात है. तो हमारा पर्पस क्या है एक्चुअली में, जो डेमोक्रेसी का वर्ड यूज होता है पावर विद पीपल, है भी या नहीं है, क्या कहने के लिए है क्योंकि मेरा गोल है डेमोक्रेसी कि लोगों के पास पावर हो, लोग अपने अधिकारों को एंजॉय कर पाए. दलित के पास तो रहे ही नहीं इंडिया में, अब मिल रहे हैं, इंडिपेंडेंट इंडिया में मिल रहे हैं, पहले नहीं थे. वन ऑफ द रीजंस फॉर विच अंबेडकर वाज कॉशियस ऑफ इंडिपेंडेंस ऑफ द ब्रिटिशर्स गोइंग बैक वाज ही फेल्ट प्रोबेबली वापस से कास्ट सिस्टम इंप्लीमेंट होना ना स्टार्ट हो जाए तो दलित के लिए तो बहुत मुश्किल हो जाएगा. वो तो कहता था ठीक चल रहा है राज, जिसके लिए अंबेडकर को क्रिटिसाइज भी किया गया. तुमने मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में वो पढ़ा होगा ज्योतिबा फुले, पढ़ा एक ज्योतिबा फुले कभी, आया था कहीं पर, अभी तक के नहीं आया, अभी अभी मॉडर्न नहीं की है ना, मुझे पता था मॉडर्न नहीं की अभी तुमने. नाम सुना है किस, क्या किस लिए सुना है नाम, वेरी गुड, सोशल रिफॉर्मर, वेरी गुड, स्कूल खोले थे सोशल रिफॉर्म में, वेरी गुड, ठीक है ठीक है, गुड, ज्योतिबा फुले, ठीक है. उनके साथ आगे पंडित ईश्वर चंद्र पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर भी थे. तो ये टाइम है राजा राम मोहन रॉय 19th सेंचुरी स्टार्टिंग का, वो भी ये कहते थे क्या, पेशवा राज इज बेटर देन ब्राह्मण राज. डर क्या था, फिर से दलित को एक्सप्लॉइट ना किया जाए. तो जैसे ही इंडिपेंडेंट इंडिया आया और हमने कह दिया सब बराबर है तो बहुत बड़ा चेंज आ गया. ये समझने की कोशिश करो ना, तुम उस समाज को कह रहे हो आज से तुम और तुम जो दोनों अलग अलग कास्ट के हो बराबर हो, वो कह रहा है अरे मैं कैसे मान लूं, मैं 2000 साल से एक्सप्लॉइट कर रहा हूं, ऐसे कैसे मान लूंगा, वो नहीं मानेगा जल्दी जल्दी. तो आज की डेट में रूरल इंडिया में जाओ तुम्हें दिखेगा वो होता प्रैक्टिस, बट लॉ कह रहा है गलत है ये. अब ये बहुत बड़े आइडियाज हैं कि छोटे आइडियाज नहीं है. तुम्हें लगता है लिबर्टी हल्के में, लिबर्टी बहुत बड़ी बड़ा आइडिया था, वुमेन को लिबर्टी मिली तो वुमेन कंडीशन इंप्रूव हो गई, वुमेन असर्शन आ गया, उनकी लाइफ बदल गई, लिबर्टी तो दो पहले. अब लिबर्टी कौन देगा, तुम्हें हक कौन दे रहा है, कुछ हक तुम्हें रिलीजन भी देता है. हम कहते हैं उस हक का कुछ लेना देना नहीं है, हक देने हैं स्टेट ने, स्टेट ने तुम्हें हक दिया है, यू हैव अ राइट टू चॉइस. 18 साल के हो गए उसके बाद जिस मर्जी से शादी कर लो, धर्म नहीं देता ये, रिलीजन नहीं देता ये तुम्हें अधिकार, वो रोक देगा तुम्हें, वो उसके लिए अलग रूल बनाएगा. रूल कौन सा लागू होगा, स्टेट का रूल लागू होगा. ये बहुत बड़ी चीज है कि हमने रिलीजन के नॉर्म्स को सेकेंडरी करके स्टेट के नॉर्म्स को प्राइमरी कर दिया मॉडर्निटी. और स्टेट के रूल कैसे बनेंगे,
मिलकर बनाएंगे। डेमोक्रेसी है, पार्लियामेंट में बैठेंगे, मिलकर बनाएंगे, जो सबको ठीक लगेगा वही चलेगा। ये बहुत बड़े चेंज है। इसकी शुरुआत होती है इस आइडिया से कि आपके पास अधिकार है और आपके अधिकार आपकी जिंदगी अच्छी बनाने के लिए है। कोई और आकर ये नहीं कह सकता कि आप ये करो या वो करो। आपके कुछ ऐसे अधिकार हैं जिनको छीना नहीं जा सकता। तुम्हें पूरा का पूरा अधिकार है कि तुम्हें कौन सा धर्म पसंद है, कौन से भगवान पसंद है। यू हैव अ एब्सोल्यूट राइट टू फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस कि तुम्हारी कॉन्शियंस क्या कहती है। इस चीज के ऊपर कोई रोक नहीं लगाया जा सकता। सिख लड़े थे मुगल से, क्यों? रिलीजन फोर्स किया जा रहा था। रिलीजन फोर्स नहीं कर सकते, जिसका जो मन है तुम्हारी मर्जी, लाइफ बेटर हो गई। तुमने हिस्ट्री में पढ़ा होगा शायद, एंशिएंट हिस्ट्री में जो किंग होते थे, जब वो एक पर्टिकुलर रिलीजन अडॉप्ट कर लेते थे तो उस समय क्या होता था, बाकी रिलीजन के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता था। बिकॉज या तो किंग उनको परसिक्यूट कर देता था या फिर किंग एक रिलीजन के लोगों को पेट्रनेज दे देता था। आज की डेट में हो ही नहीं सकता, ये बिल्कुल भी नहीं हो सकता। सेक्युलर स्टेट है, आप परसिक्यूट नहीं कर सकते, आप जजिया नहीं लगा सकते। इंडिया में लगा किसी ढंग ना, क्यों? हम चाहते हैं सभी धर्म इक्वली रहे, अब वो नहीं कर सकते। अब ये सब करना, ये सब हमारे यहां बाद में हुआ, ये कहां आया है? सबसे पहले ये मॉडर्निटी से यूरोप में आइडियाज आ रहे हैं सारे के सारे, ये मॉडर्निटी है। और इसमें जो सबसे बड़ा आइडिया आया, जिसने सबसे ज्यादा इंपैक्ट किया और आज भी कर रहा है वो इंपैक्ट, वो है द आइडिया ऑफ लिबरलिज्म। एक जॉन लॉक नाम के इंसान थे, एक एडम स्मिथ नाम के इंसान थे और एक थॉमस पेन नाम के इंसान थे, एक जेरेमी बेंथम, इंग्लिश स्कॉलर्स। ये क्या कर रहे हैं? किताबें लिख रहे हैं, किताबों में लिख रहे हैं ये जो सिस्टम चल रहा है ये गलत है। जब फ्रेंच रिवॉल्यूशन पढ़ोगे ना, तो फ्रेंच रिवॉल्यूशन में एक बड़ी अच्छी बात आती है, रोल ऑफ इंटेलेक्चुअल्स। देखना, अलग से पढ़ोगे फ्रेंच रिवॉल्यूशन में रोल ऑफ इंटेलेक्चुअल्स, कि इंटेलेक्चुअल्स का बहुत बड़ा रोल था फ्रेंच का रेवोल्यूशन लाने में। और फ्रेंच रेवोल्यूशन में शायद तुम्हें पता होगा मेन आइडियाज थे लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, है ना? ये स्लोगन था फ्रेंच रेवोल्यूशन का, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी। तो ये नए आइडियाज जो आ रहे हैं ना, इन्होंने आगे जाकर इन्फ्लुएंस किया। एक ये नए आइडियाज ये लोग लिख रहे हैं 16th और 17th सेंचुरी में, इसके बेसिस पर हमने पूरा सिस्टम बना दिया। इन्हीं के आइडियाज के बेसिस पर अमेरिकन और फ्रेंच रेवोल्यूशन भी इंस्पायर हुआ। क्यों? सबसे बड़ा इन्फ्लुएंस था जॉन लॉक का, जिसने कहा कि देखो, कोई मोनार्क तुम्हें कोई अधिकार नहीं दे सकता। जो तुम्हारा किंग है वो तुम्हें अधिकार नहीं दे सकता, जो तुम्हारा धर्म है वो तुम्हें अधिकार नहीं दे सकता। तुम्हें जो अधिकार है वो कहां से मिलते हैं? भगवान से मिलते हैं। अब इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है कि जीसस क्राइस्ट से मिलते हैं या श्री कृष्ण से मिलते हैं या मोहम्मद से मिलते हैं, प्रॉफिट नहीं। तुम्हें, उन्होंने कहा, गॉड से, या उन्होंने गॉड की जगह कई बार नेचर का वर्ड भी यूज किया, कि कोई भी अगर इंसान है तो उस इंसान को क्या मिलेगा? अधिकार। तुम पैदा हुए, अधिकार मिल गए, उन्होंने ये कहा। मोनार्क क्या करता था? कुछ अधिकार देता था। मोनार्क हो सकता है कुछ अधिकार दे, मोनार्क हो सकता है ना दे। प्रजा समझते हो? प्रजा क्या होती है? सब्जेक्ट्स। मतलब क्या है? अपॉन हुम द किंग रूल्स, सब्जेक्ट्स इज द अपॉन हुम द किंग रूल्स। आज की डेट में डू वी से यू आर सब्जेक्ट्स एंड आई एम सब्जेक्ट? वी आर सिटीजंस, वेरी गुड। नाउ वी यूज द वर्ड सिटीजंस, अर्लियर वी यूज टू यूज द वर्ड सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के अधिकार नहीं होते, जो भी हैं दिए गए हैं, मेहरबानी की गई है, मर्सी है तुम पर,
ले लो, जब दिल गया वापस ले लेंगे। सिटीजन के साथ नहीं ऐसा होता, देख लेना, कभी भी देख लेना। अर्लियर पीपल यूज टू बी सब्जेक्ट्स ऑफ द किंग, नाउ पीपल आर सिटीजन ऑफ अ स्टेट। वेन पीपल वर सब्जेक्ट्स ऑफ द किंग दे डिड नॉट इंजॉय राइट्स, और वॉट एवर राइट्स दे इंजॉयड दे वर एट द मर्सी ऑफ द किंग। नाउ जॉन लॉक इज सेइंग एवरी इंडिविजुअल हैज दीज थ्री राइट्स नो मैटर वॉट एवरी इंडिविजुअल विल इंजॉय दीज राइट्स। जिंदगी का अधिकार है, लिबर्टी का अधिकार है, और सही तरीके से कमाई हुई प्रॉपर्टी, अपनी मेहनत से कमाई हुई प्रॉपर्टी, उसका भी अधिकार है तुमको, कोई नहीं छीन सकता तुमसे। अब लाइफ भी किंग के कहने पर मिलती थी, लिबर्टी तो किंग के ही कहने पर मिलती थी, प्रॉपर्टी तो होती ही नहीं थी नॉर्मल इंसान के पास। प्रॉपर्टी या किंग की होती थी या किंग जिसको गिफ्ट करता था उसको होती थी, देता था ना किंग, नोबल्स को दे दी, ब्राह्मण को दे दी। एंशियंट इंडिया में स्टार्ट हुआ था ये काम, कब हुआ था कोई बता सकता है? प्रॉपर्टी दे दी ब्राह्मण को, प्रॉपर्टी दे दी जाती थी। ब्राह्मण की फिर प्रॉपर्टी कहां से, ब्राह्मण का तो इनकम ही नहीं थी, कोई सोर्स ही नहीं था। ब्राह्मण का काम क्या था? ज्ञान देना, बस पढ़ाई करना, ज्ञान देना। ब्राह्मण के पास भी कहां से आ गया? दान मिलता है, दक्षिणा मिल सकती है, ठीक है, वो सैलरी नहीं है, रेम्यूनरेशन नहीं है, पेट्रोनेज से मिलता था, किंग की पेट्रोनेज। या किंग कितने नोबल्स को देता था लैंड, तो कभी वो देखोगे ना इंग्लैंड में क्या होता था, कुछ पर्टिकुलर नोबल हाउसेस होते थे, वाइकाउंट, देखा है एक नेटफ्लिक्स पे सीरीज है ब्रिजटन, उसमें तुम दिखाते हैं कि अलग अलग नोबल फैमिलीज हैं, उन सबके पास जमीनें हैं, कहाँ से आई, किंग ने दी हुई है। उन सब जमीनों से रेवेन्यू जनरेट होता है, जो भी वहाँ की लैंड्स थी उससे जो फूड ग्रेन्स आते थे या प्रोड्यूस आता था उनका है, फिर वो आगे फार्मर बेचने के लिए ले जाता था, कुछ अपने लिए रखते थे, कुछ मर्चेंट ले जाता था। एक नॉर्मल इंसान के पास प्रॉपर्टी नहीं होती थी, ये आज की डेट में हुआ है कि आपके पास प्रॉपर्टी का अधिकार है। लिबरलिज्म से पहले फ्यूडलिज्म होता था, सुना है फ्यूडलिज्म, फ्यूडल लॉर्ड्स के पास जमीन होती है, उस जमीन पर कुछ लोग आकर काम करते हैं, उनको सर्फ बोल देते हैं, सर्फ्स पेजेंट्स हैं बेसिकली, दे आर पेजेंट्स, दे कैन बी पेजेंट्स, दे कैन बी लैंडलेस लेबरर्स हु आर कमिंग एंड वर्किंग ऑन द लैंड ऑफ अ फ्यूडल लॉर्ड। उनके पास जमीन नहीं है, अगर वो चाहे जमीन उनको नहीं मिल सकती। इट इज एज गुड एज सेइंग कि ये कह रहा था मुझे पावर चाहिए, मिल ही नहीं सकती तुम, नोबल को नहीं मिल सकती, वो राज नहीं कर सकता, राज घराने से ही चलेगा, मोनार्की है, सिस्टम था ना। जॉन लॉक आके कह रहे हैं सबको राइट टू लाइफ लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी मिलेगा, मिलेगा क्या है तुम्हारे पास, अगर कोई आकर इसको छीनता है तो वो गलत कर रहा है। ये बेसिस पता है कहां का था, इसके बेसिस पर क्या हुआ, अमेरिकन रेवोल्यूशन। अमेरिकन रेवोल्यूशन क्या था, अमेरिकन रेवोल्यूशन ने में क्या मेन मुद्दा था, किस मुद्दे के लिए उन्होंने ब्रिटिशर्स के साथ लड़ाई की और उनको बाहर फेंक दिया, नो टैक्स विदाउट रिप्रेजेंटेशन, और क्या था, ऑनलाइन स्टूडेंट्स, कहना क्या चाहते थे वो, क्या हो गया था, अमेरिकन रेवोल्यूशन करने की क्या जरूरत है, सब सही तो चल रहा था। कोलंबस जी पहुंचे, कोलंबस निकले थे इंडिया ढूंढने, कोलंबस को मिल गया अमेरिका, अमेरिका को उन्होंने कह दिया इंडिया ही है, ये वेस्ट इंडीज का नाम इसीलिए वेस्ट इंडीज है, कोलंबस ने कह दिया था अरे मैं वेस्ट ऑफ इंडिया में हूँ, पहुंच वहां गए थे, निकले तो वो इंडिया के लिए थे। उसके बाद क्या हुआ, माइग्रेशन हुई, यूरोपियंस वेंट टू अमेरिका, वहां पे जाकर बस गए, जब बस गए सब ठीक था, फिर ब्रिटिश कॉलोनियल एम्पायर के अगेंस्ट लड़ाई क्यों,
मोहित सिंह इनटॉलरेबल एक्ट्स, अरे वो क्या थे, ऐसा क्या हो गया था? ओके, ठीक है, गुड गुड. सो बेसिकली सुप्रिया इज सेइंग फॉर राइट्स. ठीक है, अब जाके काम करना, यूपीएससी का पीवाईक्यू देखना जाकर एक बार, या अगर आपके पास कोई किताब है, एनसीईआरटी है या कोई भी वर्ल्ड हिस्ट्री की किताब है, तो उसमें अमेरिकन रेवोल्यूशन के बारे जाकर देखना. अमेरिकन रेवोल्यूशन को माना जाता है, वाइडली एक्सेप्टेड है ये, दैट अमेरिकन रेवोल्यूशन वॉज असेंशियली अ रेवोल्यूशन बाय मर्चेंट्स अगेंस्ट द सिस्टम विच वॉज प्लेसिंग अ लॉट ऑफ रिस्ट्रिक्शंस ऑन देम थ्रू विच दे कुड नॉट डू बिजनेस. आज की डेट में बिजनेस की बात की जाती है ना, तो कहते हैं अमेरिका जाओ बिजनेस करना है, तो मोदी जी जितना मर्जी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कर ले, भारत में बिजनेस करना बड़ा मुश्किल है, अमेरिका में सबसे आसान है कहते हैं. क्यों? रिलैक्सेशन हैं, नॉर्म्स ठीक हैं, बिजनेस के लिए माना जाता है अमेरिका इज द बेस्ट प्लेस टू डू बिजनेस. ये स्टार्ट होता है वहाँ से. अमेरिकन रेवोल्यूशन इज कंसिडर्ड टू बी अ रिवोल्ट बाय द मर्चेंट्स अगेंस्ट द ब्रिटिश कॉलोनियल एम्पायर विच वॉज प्लेसिंग अ लॉट ऑफ रिस्ट्रिक्शन ऑन देम एंड नॉट अलाउिंग देम टू डू बिजनेस. इस तरीके से देखा जाता है. उन लोगों ने रिवोल्ट किया पूरा, कि ये तो हमें, हम मेहनत कर रहे हैं, प्रॉपर्टी भी नहीं रखने देते, हमें अपने अकॉर्डिंग जिंदगी नहीं जीने देते. आज की डेट में जैसे ही लिबर्टी का नाम लिया जाता है ना, तो सबसे आगे कौन आता है? यूएसए. हमारे पास है लिबर्टी, हम लिबर्टी बेचते हैं, इसीलिए हर कोई यूएस जाना चाहता है क्योंकि लिबर्टी मिलती है वहां. वो बात और है, रूल ऑफ लॉ भी मिलेगा, डेमोक्रेसी भी मिलेगी. यहां पर भी रूल ऑफ लॉ तो कहते हैं बट लागू नहीं होता. चाचा विधायक है तो रूल ऑफ लॉ वहां पे नहीं होता लागू, वहां होता है. वहां चाचा विधायक हो तो भी लगेगा, तो लगता है हाँ यार ये एक्चुअली में इक्वालिटी है. यहां पर नहीं होती है, किताबों में यहां पर भी है पर इंप्लीमेंट होते होते नहीं होता कई बार. यूएस से अपने आप को कहता है कि मैं लिबर्टी का टॉर्च बेयरर हूं क्योंकि मैंने तो लड़ाई इसके लिए की है. मैं प्रॉपर्टी के अधिकारों का टॉर्च बेयरर हूं क्योंकि मैंने तो इसके लिए लड़ाई की है, और मेरा पूरा समाज इस बेसिस पर चलेगा कि तुम्हें लिबर्टी मिलेगी, तुम्हें प्रॉपर्टी के अधिकार मिलेंगे. वहां नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक्स नहीं हो सकता, यहां हो जाता है, इंदिरा गांधी ने कर दिया था. वो समाज अलग आइडिया पे बना है, उसकी शुरुआत जॉन लॉक के आइडिया से हुई थी, जिसने कहा कि हर इंडिविजुअल के पास लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी तो होगा ही होगा, अधिकार इसको नहीं छीना जा सकता. हम ये नहीं कह रहे हैं कि छीना नहीं जा सकता का मतलब है कि आप प्रॉपर्टी ले नहीं सकते, आप कंपनसेशन देकर ले सकते हो बट विद कंसेंट लेनी होती है. स्टेट इंडिया में भी करती है ये, इस पे और डिस्कस करेंगे जब फंडामेंटल राइट्स पढ़ेंगे. तो हमारा कंसर्न क्या है, लिबरल्स का कंसर्न क्या था, लिबरलिज्म क्यों आया, लिबरलिज्म जो वर्ड है वो किससे बनता है, लिबर और इज्म. लिबर और इज्म, लिबर क्या है, फ्री मैन. इज्म क्या है, आइडियोलॉजी. फ्री मैन की आइडियोलॉजी लिबरलिज्म. मैन फ्री है, फ्री मैन बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है. क्यों? क्योंकि ये मॉडर्निटी में फ्री हुआ मैन. उससे पहले धर्म ने इसको ऐसे पकड़ के रखा था, स्टेट ने इसको ऐसे पकड़ के रखा था. धर्म कहता था ऐसे करना है, स्टेट कहता था ऐसे करना है. अब ये कह रहा है मैं अपने अकॉर्डिंग करूंगा, पर अपने अकॉर्डिंग करने के लिए इसको लिबर्टी तो देनी पड़ेगी ना, तभी तो कर पाएगा. पहले अधिकार दो लिबर्टी का. लॉक ने कहा अधिकार है तुम्हें, और कब से है, जब से तुम पैदा हुए हो, राइट टू लिबर्टी. उस लिबर्टी का यूज करके एक नॉर्म, एक इंसान अपने लिए प्रॉपर्टी बनाता है. उस प्रॉपर्टी से उसको खुशी मिलती है, उस प्रॉपर्टी से वो अपना घर चलाता है, वो अच्छी जिंदगी जी पाता है. तो ये सबको मिलना चाहिए, सर्फ को भी मिलना चाहिए ये, कि तुम्हारे को भी अधिकार है अपनी प्रॉपर्टी बनाओ. ये बात बड़ी रेवोल्यूशनरी बात थी उस समय की, कि अरे तुम ऐसे कैसे कह सकते हो कि इसके पास भी प्रॉपर्टी होगी. तो उसने कहा तुम खुद बताओ, हम कह रहे हैं सब बराबर है. पहले तो तुम्हें ये भी बोलना पड़ेगा सब बराबर है, क्योंकि अगर ये बिलीफ है
कि हम दोनों बराबर नहीं है तो हम दोनों के राइट्स भी बराबर नहीं होंगे। अगर सबको राइट टू लाइफ लिबर्टी और प्रॉपर्टी देना है तो ये भी मानना पड़ेगा सब बराबर है। अमेरिकन रेवोल्यूशन, डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस, ऑल मैन आर इक्वल। अमेरिकन रेवोल्यूशन के बाद जो इंडिपेंडेंस हुई है उसके बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन आया है उसमें लिखा है ऑल मैन आर बॉर्न इक्वल, सब बराबर है, सबको बराबर अधिकार मिलेंगे। प्लेटो से जाके पूछो वो तो गुस्सा हो जाएगा, अरे ऐसे कैसे कर दिया, प्लेटो नहीं कहता सबको मिलेंगे। प्लेटो कहता तुम पढ़ाई लिखाई में अच्छे हो, तुम क्या करना, स्टेट चलाने का अधिकार रखते हो, तुम पढ़ाई में अच्छे नहीं हो तो बेटा तुम जाओ खेती बाड़ी करो। वो उसने बना दिया था कि इनइक्वालिटी इनेट है, हम कोई मैन आर सूटेबल फॉर गवर्नेंस, सम मैन आर नॉट, कुछ होते ही नहीं, बराबरी है ही नहीं। अब जैसे हम यहां आ रहे हैं और लॉक कह रहा है ऑल मैन आर इक्वल, तुम बहुत बड़ी चेंज कह रहे हो। तुम कह रहे हो फ्यूडल लॉर्ड और सर्फ बराबर है, तुम कह रहे हो व्हाइट मैन एंड स्लेव बराबर है, तुम कह रहे हो अपर कास्ट एंड लोअर कास्ट बराबर है। अरे ये कैसे मान ले, ये तो बहुत बड़ी बात हो गई। ये जब बातें आई, अब देखो तुम ये देखो ना कि ये बातें, इन बातों के साथ किसको फायदा हो रहा है, जिसकी एक्सप्लॉयटेशन हो रही है उसी को फायदा हो रहा है ना। जो जमीन नहीं ले सकता उसको फायदा है, जो अनइक्वल स्टेट में है, स्लेव है, लोअर कास्ट है, उसको फायदा है, वुमेन है, उसको फायदा है। तो इस सिस्टम ने क्या किया, वो पावर जो कहीं कॉन्सेंट्रेटेड थी बाकियों में भी बांट दी। उसके लिए विचारधारा बनानी पड़ेगी, उस विचारधारा से लोगों को इकट्ठा करना पड़ेगा, लोगों को इकट्ठा करके रेवोल्यूशन लड़ना पड़ेगा, रेवोल्यूशन के बाद अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना के उस विचारधारा पर देश खड़ा करना पड़ेगा। उन्होंने किया, फ्रेंच ने भी यही करने की कोशिश की, हमने भी यही किया, चाइना ने भी यही किया है, हमने बस वायलेंस नहीं की, हमने ये कहा और हमने सारा का सारा सिस्टम दोबारा से नहीं बनाया, हमने काफी सारा जो ब्रिटिश चला रहे थे उसी में कुछ अपनी चेंजेस किए, चला दिया, हमने ये किया। जब लिबरलिज्म आ रहा है, ये आइडियाज आ रहे हैं, वो कह रहे हैं इंडिविजुअल के अधिकार हैं, इंडिविजुअल सबसे इंपॉर्टेंट है, जो भी हम करेंगे इंडिविजुअल को ध्यान में रख के करेंगे, इंडिविजुअल पहले, समाज देश बाद में, क्योंकि समाज क्या है, इंडिविजुअल से को मिलाकर ही तो बनाया है। देश किसके लिए काम करेगा, इंडिविजुअल के लिए। तो एक काम करते हैं, इस इंडिविजुअल की जिंदगी अच्छी करने के ऊपर फोकस करते हैं। अब ये आसान नहीं था, क्योंकि जब आप ये कह रहे हो तब कहीं ना कहीं आप ये कहते भी हो कि इंडिविजुअल के पास क्या है, राइट्स तो हैं और एक फ्री विल भी है, एक होती है ना नियति, समझते हो, डेस्टिनी समझते हो, डेस्टिनी किस्मत, किस्मत में है तो बन जाओगे आईएएस अफसर, नहीं है तो नहीं बनोगे, हाँ बोलते हैं ऐसा, मतलब प्री डिटरमिंड है। अगर प्री डिटरमिंड ही है तो फिर तुम्हारे एफर्ट की रेलेवेंस क्या है, कभी सोचा है? अगर सब कुछ प्री डिटरमिंड ही है जो रिलीजन कहता है और इसी के बेस पर हम चला रहे थे सिस्टम, रिलीजन ने डिटरमिन किया था ना, रिलीजन ने तुम्हें बता दिया था ये कदम उठाओगे तो स्वर्ग मिल जाएगा, ये कदम उठाओगे तो नहीं मिलेगा। रिलीजन क्या कहता था, तुम क्योंकि एक पर्टिकुलर परिवार में बॉर्न हुए हो जिसकी एक पर्टिकुलर कास्ट है तो बेटा तुम कुछ ही चीजें कर सकते हो, कुछ नहीं कर सकते। तुम अगर क्षत्रिय में बॉर्न हो गए हो तो तुम्हारा काम है राज करना। वो कह रहा नहीं यार मेरे को नॉलेज चाहिए, नहीं बेटा राज करना है, यही तुम्हारी डेस्टिनी है। तुम लोअर कास्ट में बॉर्न हो गए हो तो तुम्हारा काम ही है कि तुम पढ़ाई नहीं कर सकते, राज नहीं कर सकते, तुम या तो प्रोडक्शन करोगे या फिर तुम मीनियल वर्क्स करोगे, बता दिया ना। तुम्हारे एफर्ट तुम्हें एक लेवल तक ही लेकर जा सकते हैं, उसके बाद तुम अपना जो बबल है उसको तोड़ ही नहीं सकते। कैसे तोड़ू, पहले ये बोलना पड़ेगा ना कि नहीं मैं अपनी डेस्टिनी खुद बना सकता हूं, पहले लाना तो पड़ेगा आइडिया, आइडिया ही नहीं था। इसको बोलते हैं फ्री विल का आइडिया, फ्री विल है हमारे अंदर,
हम जो चाहे वो कर सकते हैं, जो बनना चाहे वो बन सकते हैं। उस समय आइडिया नहीं था, वो लिबरलिज्म ला रहा है कि एक लिबर्टी है, एक इंसान की फ्री विल है, वो जो करना चाहता है वो कर सकता है। ऐसा नहीं है, वो कह रहा है मुझे नहीं पता दूसरी दुनिया है या नहीं। वो कह रहा है धर्म की जो बातें हैं, जो चर्च कह रहा है ये लाइफ में इस तरीके से ही चलना है। इंडिया में अगर इसको रिलेट करूं, धर्म अगर ये कह रहा है कि ये पिलग्रिमेज नहीं करोगे तो तुम पापी ही रहोगे, लिबरलिज्म कह रहा है मुझे नहीं पता कि ये होता है या नहीं, पर मुझे ये पता है कि अगर एक इंसान है तो वो इस धरती पर क्यों लाया गया है, ताकि वो अच्छी जिंदगी जी सके। और कौन सी अच्छी जिंदगी है वो तुम डिसाइड करोगे। योर कंसेप्शन ऑफ राइट लाइफ इज योर डिसीजन, तुम्हें कोई नहीं बता सकता कि सही लाइफ क्या है तुम्हारे लिए। हम तुम्हें क्या देंगे, वो मीन्स देंगे जिससे तुम उसको अचीव कर सको। उस मीन्स में क्या जरूरी है, लिबर्टी मिलेगी, प्रॉपर्टी मिलेगी, आर्बिट्री तरीके से कोई तुम्हारी जिंदगी नहीं ले सकता। हम तुम्हें ये सब दे देंगे, उसके बाद तुमने जैसी लाइफ बनानी है बना लो। दिस इज अ बेटर वे ऑफ डूइंग थिंग्स देन व्हाट द रिलीजन वॉज सेइंग दैट यू ऑल हैव टू डू और वर्क इन अ सर्टन मैनर। ये तब आता है जब आइडिया ये आए कि फ्री विल इंडिविजुअल्स में है। अगर हम किस्मत ही मान के कर लेंगे तो फिर तो कुछ भी एफर्ट करते रहो तो बेवकूफी है, अगर किस्मत में है ही नहीं तो। ये आइडिया चेंज करना पड़ेगा ना, वो आइडिया चेंज किया गया। उसके बाद आया ठीक है, अगर फ्री विल है, अगर किस्मत सब कुछ डिक्टेट नहीं कर रही तो अब इनको वो मेथड्स दे दो जिससे कि अपनी जिंदगी अच्छी जी सके। तो तब आइडिया आया अधिकारों का, कि इनको अधिकार दो। कभी सुना है एंशियंट इंडिया में अधिकार है? धर्म सुना होगा, ड्यूटी सुनी होगी, अधिकार नहीं सुने होंगे कि तुम्हारे अधिकार भी है। आज की डेट में सबसे पहला तुम्हारा जवाब होता है मैं बैंगन नहीं खाऊंगा, मेरा अधिकार है जो मर्जी खाऊं। आज की डेट में तुम अधिकारों को एकदम ऐसे मान के चलते हो कि समथिंग विच इज नेचुरल, ये तो है ही है ना। मैं जो करना चाहता हूं करूंगा। उस समय ये नहीं था, उस समय था जो धर्म बता रहा है वैसा ही करना है, जो स्टेट बता रही है वैसा ही करना है। ये प्रॉब्लमेटिक था, इसीलिए इसको चेंज बदला गया। प्रॉपर्टी सबसे बड़ा कारण होता है। एक इंसान जो जिंदगी मेहनत करना चाहता है, कुछ बड़ा करना चाहता है, वो कर ही नहीं कर सकता। सर्फ के सपने ही नहीं पूरे होंगे कभी, क्यों, वो पावर ही नहीं ले सकता। आज की डेट में देख लो, इलॉन मस्क का सपना था बन गया ना, मोदी जी का सपना था बन गए ना। वहां होते तो नहीं कर पाते अगर गलत जगह पैदा हो गए होते तो। हम कह रहे हैं बर्थ एक नेचुरल एक्सीडेंट है, इससे ये नहीं डिटरमिन होना चाहिए कि तुम्हारी लाइफ कैसी होगी। तुम्हारी लाइफ कैसी होगी इससे डिटरमिन होना चाहिए कि तुम्हारे एफर्ट क्या है। पहले क्या होता था, तुम्हारी जिंदगी तो अच्छी अगर तुम सही घराने में पैदा हो गए, नहीं हुए तो गड़बड़ है। तो ये तो सिस्टम ही गलत हुआ ना, बदल दो। फ्री मैन, लिबर्टी, लिबरलिज्म, इंडिविजुअल राइट्स, सोसाइटी इज सेकेंडरी, इंडिविजुअल इज प्राइमरी। ये आइडिया आ रहा है, इस आइडिया से फिर पूरा का पूरा सिस्टम बनाएगा। वो अगर एक इंसान फ्री है, अगर एक इंसान सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो फिर वो अपने अकॉर्डिंग इकोनॉमी चलाएगा। अपने अकॉर्डिंग इकोनॉमी चलाएगा तो स्टेट तुम आकर इकोनॉमी में इंटरफेरेंस मत करना। एडम स्मिथ, स्टेट शुड नॉट इंटरवीन इन द इकोनॉमिक अफेयर्स ऑफ मैन, लेट द मार्केट टेक केयर ऑफ थिंग्स। सुना है एडम स्मिथ का नाम? यही कहा था ना उन्होंने, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। क्यों कहा? बाहर हमको करने दो, हम राजा हैं, हम गुड्डू भैया हैं। तो कह रहे हैं हम करेंगे। ये आइडिया है, नया है। एडम स्मिथ कह रहा है मार्केट अपने आप डिमांड सप्लाई का ध्यान रख लेगी, स्टेट तुम आके इकोनॉमिक अफेयर्स में पार्टिसिपेट मत करना, तुम काम खराब कर दोगे। एडम स्मिथ ने ये कहा, और उस बेसिस पर लाजेज फेयर स्टेट आई, 200 साल तक चलती रही जब तक वेलफेयर स्टेट ने उसको रिप्लेस नहीं किया। किसके आइडियाज थे ये? सब क्लासिकल लिबरल्स हैं, इनको हम क्लासिकल लिबरल्स बोलेंगे। ये आए थे, ये लिख रहे हैं 16, 17, 18 सेंचुरी में लिख रहे हैं। इनके बेसिस पर यूरोपियन कंट्रीज में स्टेट ने एक पर्टिकुलर वे से काम करना शुरू किया।
हम बाकियों की बात नहीं करते क्योंकि बाकी स्टेट्स इंडिपेंडेंट नहीं थी। तो या तो आप ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट थे, या आप डच एम्पायर का पार्ट थे, या आप फ्रेंच एम्पायर का पार्ट थे। तो जितनी भी कॉलोनाइज्ड वर्ल्ड है वो अलग तरीके, उसकी स्टेट्स की बात नहीं करेंगे यहाँ पर। उसकी स्टेट्स की बात करेंगे जब हमारी सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गई तब, क्योंकि उसके बाद ये अपना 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 देश बना रहे हैं। इंडिया की बात भी वहां आएगी, उससे पहले सारी एनालिसिस यूरोप की रिस्ट्रिक्टेड है, क्योंकि स्टेट हमारे केस में यूरोपियन स्टेट है, जो किस तरीके से काम कर रही है, क्या सिस्टम चला रही है, वी आर मोर इंटरेस्टेड इन दैट एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम। यहां तक समझ आता है? दिस इज द स्टार्टिंग ऑफ मॉडर्न एज, स्टार्टिंग ऑफ लिबरलिज्म। ठीक है, तो आज हमने क्या देखा है, विल एंड द क्लास ईयर इटसेल्फ। तो आज हमने क्या देखा है कि एक पोलिटिकल थ्यूरी होती है। फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड आई गिव यू नोट्स ऑल्सो, क्लास में डिक्टेशन दूंगा। आज के लिए फर्स्ट क्लास थी तो आई डिड नॉट गिव यू दिस पार्ट। सो वील बी स्टार्टिंग विद फर्स्ट ऑफ ऑल दिस पार्ट। वी ब्रीफली इंट्रोड्यूस्ड द आइडिया ऑफ पोलिटिकल साइंस एंड पोलिटिकल फिलोसफी, एंड नाउ वी आर सीइंग दैट आफ्टर दिस इंट्रोडक्शन वी ऑल्सो सॉ दैट द इंटायर पोलिटिकल थ्यूरी कैन बी कैटेगराइज इन टू क्लासिकल पोलिटिकल थ्यूरी, मॉडर्न पोलिटिकल थ्यूरी एंड कंटेम्प्रेरी पोलिटिकल थ्यूरी। वी विल बी स्टार्टिंग विद मॉडर्न पोलिटिकल थ्यूरी बिकॉज इट इज द मॉडर्न टाइम्स वेन द आइडिया ऑफ लिबरलिज्म और आइडियोलॉजीज केम इन टू बींग। उससे पहले आइडियोलॉजीज की हम बात नहीं करते हैं, उससे पहले हम थॉट की बात करते हैं, वेस्टर्न पोलिटिकल थॉट, जो यहां क्लासिफाई होता है। ठीक है, जब हम ये पढ़ेंगे तो काफी सारा कंपोनेंट इसका बीच में ही कवर होता है। ठीक है, कल तुम्हें यह भी बताऊंगा कि सिलेबस में हम स्टार्ट कर रहे हैं पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज। एक सिलेबस में और टॉपिक है थ्योरीज ऑफ स्टेट, अगर किसी ने अभी तक देखा है तो, थ्योरीज ऑफ स्टेट, लिबरल स्टेट, मार्क्सिस्ट स्टेट, सोशलिस्ट स्टेट, ऐसे थ्योरीज ऑफ स्टेट है। यहां पर अगर हम लिबरलिज्म पढ़ते हैं तो हम ऑटोमेटिकली लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट इसी में कर लेंगे, तो ये टॉपिक तुम्हारा साथ साथ चलेगा। जब हम लिबरलिज्म कर रहे हैं उसमें हम कुछ एलिमेंट्स, लिबरलिज्म के आगे बहुत सारे स्ट्रैंड्स हैं, ठीक है, जब हम उनको देखने जाएंगे तब एक जगह पर हम वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के साथ कंपैरिजन भी करेंगे, तो कहीं ना कहीं प्लेटो, एरिस्टोटल, इनकी भी बात करेंगे, पर इनको अलग से भी डिटेल में करेंगे, बट दिस विल गो ऑल टुगेदर। तो हमारे एनालिसिस हमेशा कॉम्प्रिहेंसिव होगा, दो तीन टॉपिक्स एक साथ चल रहे होंगे। वो बात और है कि मैं पहले तुम्हें एक टॉपिक पूरा करवा के उसके नोट्स दूंगा, फिर दोबारा से ये टॉपिक को उठाएंगे, अगर कुछ ऐड करना होगा तो करेंगे, नहीं तो तुम्हें ये लिखवाऊंगा कि दिस पार्ट फ्रॉम दिस टू दिस सेम है, ये पार्ट दिस टू दिस सेम है। ठीक है, इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। तो हमारा टारगेट होगा कल से लिबरलिज्म का। व्हाट वाज योर गुड नेम? आदित्य। आदित्य समझ आ रहा है? हाँ, नहीं एक्स्ट्रा अभी कुछ मत पढ़ो, तुम्हें कल से हैंडआउट भी मिलेंगे, तो तुम क्लास में देखो, समझो, क्लास की डिक्टेशन जो होगी उसको रीड करो, घर जाके जो हैंडआउट मिलेगा उसको रीड करो, कुछ रीडिंग मटेरियल रहेगा हमेशा। और अगर फिर भी मन है पढ़ने का तो पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज के लिए एंड्रयू हेवुड की बुक है, इसमें से लिबरलिज्म पढ़ना स्टार्ट कर सकते हो, और अदरवाइज इन अ फ्यू डेज यू विल बी गेटिंग अ प्रिंटेड मटेरियल ऑल्सो, जिसमें भी बहुत सारा रीडिंग मटेरियल होगा, वो भी साथ साथ रेफर कर सकते हो। बट अगेन 2025 में अटेम्प्ट है सबका, बहुत ज्यादा समय बुक रीडिंग में नहीं देना है। ठीक है, शुरू शुरू में क्यूरोसिटी होती है, डेफिनेटली पढ़ लो, मन है तो ये पढ़ लो, इट्स अ गुड बुक। कहोगे तो आई विल शेयर द सॉफ्ट कॉपी विद यू, नॉट अ प्रॉब्लम। अगर ऑनलाइन पढ़ लेते हो, पढ़ लेते हो ऑनलाइन, मैं सॉफ्ट कॉपी शेयर कर दूंगा, वहां से लिबरलिज्म का चैप्टर पढ़ना शुरू कर सकते हो। अदरवाइज कल से तुम्हें इतनी डिक्टेशन मिलेगी कि तुम्हें क्लास नोट्स ही सफिशियंट हो जाएंगे पढ़ने के लिए। इन माई ओपिनियन, इन द स्टार्टिंग इफ यू वॉन्ट टू रीड, डेफिनेटली गो फॉरवर्ड। इन अ फ्यू डेज तुम्हें प्रिंटेड मटीरियल भी मिल जाएगा, उसमें भी लिबरलिज्म, सोशलिज्म सब कुछ होगा, पेपर वन का मटीरियल पूरा मिल जाएगा, वो भी रीड करना स्टार्ट कर सकते हो। बट कीप देम ओनली फॉर रेफरेंस, प्राइमरी स्टिक टू क्लास, डिक्टेशन,
एंड हैंडआउट्स, क्योंकि वो तुम्हें हैंडआउट्स भी मिलते रहेंगे, उसमें से पढ़ते रहना। वो कुछ अच्छे जर्नल से कुछ आर्टिकल्स होंगे, या कुछ एडिटोरियल्स में कुछ अच्छा आता है तो वो होगा, वो सब करते रहना। और बताओ, ठीक है? न्यू सब्जेक्ट ऑल टुगेदर, एवरीथिंग इज न्यू। अरे ग्रेट ग्रेट, तुम्हारा भी ग्रेजुएशन है पॉलिटिकल साइंस में, इकोनॉमिक्स में है। ऑल दिस इज न्यू फॉर यू, जीएसए को रिलेट कर पा रहे हो, फॉर यू न्यू है। ओके ओके, व्हाट आर व्हाट वर योर सब्जेक्ट्स इन ग्रेजुएशन? ओके ओके ओके, ठीक, गुड गुड गुड, चलो ठीक है ठीक है। लेट्स एंड इट टुडे हियर। ऑनलाइन स्टूडेंट्स, आई होप यू वर विद मी। तो ये बैच जो बन गया है हमारा एक, इसमें यू कैन कनेक्ट विद मी, ये सब सब लोग जितने भी हो। दिस के एस जी ऑप्शनल 24 PSIR जुलाई, राइट? इस बैच में एडिड हो ना सब लोग। डन डन। सो व्हाट व्हाट आई विल डू इज आफ्टर दिस, दिस विल बी द प्राइमरी सोर्स एज ऑफ नाउ फॉर अस, जिसे वील इंटरैक्ट। तो इसमें दिस इज समथिंग विच आई विल से कि थोड़ा सा इसको पिन करके रख लो टॉप पर, तो अपडेट्स इसमें आते रहेंगे, ठीक है? इसमें मटेरियल भी कुछ शेयर करूंगा मैं, ठीक है, जो ऑनलाइन के लिए होगा सिर्फ, बाकी ऑफलाइन भी मिलता रहेगा तुम्हें साथ साथ मटेरियल। तो लेट दिस बी द यू नो ग्रुप फॉर यू विच यू जस्ट टेक केयर ऑफ बीइंग अ लिटिल बिट मोर एंगेज्ड हियर। एंड कोई भी इशू आता है तो इस पर मेरा नंबर है, यू कैन रीच आउट, मैसेज करो, ठीक है? अभी आई हैव क्लासेस, अभी इस वीक में मेरी सिर्फ सुबह की क्लास है, और इसके बाद 2 to 4:30 की क्लास है। आफ्टर 4:30 आई एम फ्री, सो आई विल नो आफ्टर 4:30 आई विल बी रिप्लाइंग टू योर मैसेजेस, नॉट अ प्रॉब्लम। तो और कुछ डाउट्स हैं तो पूछो, समझ आ रहा है तुमको? ठीक है, गुड। व्हेन आई सॉ यू आई वाज लाइक, ओह आई हैव सीन दिस पर्सन समवेयर। ओके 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 ओके, सो दिस टाइम वर्क्स फॉर यू। ओके ओके ओके, सो दिस टाइम वर्क्स फॉर यू। ओके, यू मैनेज, ठीक है। जिस दिन नहीं मैनेज होता, गो फॉर ऑनलाइन क्लास, बट आई विल सजेस्ट जितना ऑफलाइन आ पाओगे उतना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ऑफलाइन में इंटरेक्शन डिफरेंट तरीके से होती है, ठीक है? ऑनलाइन डेफिनेटली यूज इट सो दैट कि एक ट्रैक पे रहे प्रेपरेशन। कभी देर आर टाइम्स जब नहीं टाइम मिलता है, दिन में नहीं टाइम मिला, क्लास में नहीं आने का मिला, लाइव भी नहीं देखने का मिला, तो उसी दिन आपको रात तक लेक्चर मिल जाएगा। हाँ, रिकॉर्ड हो चुका है, रात को आपके पोर्टल तक पहुंच जाएगा। सो मेक इट अ हैबिट कि रात को वो लेक्चर खत्म कर लो, नोट्स बना लो, सो दैट पेंडिंग हो जाता है ना जब, देन इट इज अ बिग प्रॉब्लम। हाँ, इट्स ओके, नॉट अ प्रॉब्लम, मेक योर प्लान वट एवर सूट्स यू, बट इस चीज का ध्यान रखना, क्योंकि अभी हम स्लो चलेंगे एटलीस्ट फॉर अ वीक और सो, उसके बाद धीरे धीरे तेज करेंगे। एक महीने के बाद तुम्हारे पास काफी कुछ हो जाएगा, तो अगर वो कंसिस्टेंसी नहीं रहेगी ना, तो वो एक महीने के बाद ओवरवेलमिंग हो जाएगा कि सर ये क्या हो गया, बिकॉज अभी मैंने तुम्हें 2% बताया है, कल से हम शुरू करेंगे। वर्ड्स हैं, नए तरीके के वर्ड्स हैं, थोड़े से कीवर्ड्स होंगे, डिफरेंट लैंग्वेज है थोड़ी, अगेन for you because you have some background, so it will not be that difficult for you, but for a lot of students, online students bhi, wo sab naye words ko absorb karna dimag thoda sa shuru mein na uncomfortable karwayega, yaar ye kya word use kar liya, ye iska matlab kya hota hai, empirical kahan se aa gaya, normative kya hai, ye is just the starting, so we'll be using a lot of these keywords and this is basically terminology of PSIR. So to get comfortable with this, the only thing which I require is that you be consistent. अभी के लिए what my expectation from you is just show up every day and maybe revise the notes for at least a week. तब तक तुम्हें कोई problem नहीं आएगी, burden नहीं आएगा, उसके बाद मैं burden देना start करूँगा, उसके बाद तुम्हें थोड़ा सा और सवाल, मुश्किल सवाल और terminologies तो फिर करेंगे, धीरे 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 करेंगे, but अभी के लिए एक ही तुमसे expectation है, हर रोज आना, हर रोज लिखना, हर रोज attentive रहना। क्लास अभी छोटी रखेंगे, धीरे धीरे क्लास को थोड़ा सा 2.5 आवर्स और अगर जरूरत पड़ी तो 3 आवर्स भी करेंगे, बट अभी हम मंडे टू फ्राइडे ही चलेंगे। अगर क्लास
इंक्रीज करेंगे तो बस सैटरडे को रखेंगे, संडे को डेफिनेटली क्लास नहीं रखेंगे, सो दैट यू कैन रिवाइज ऑन संडे, ठीक है? बट दिस विल बी द जनरल ट्रेंड ऑफ हाउ वी मूव फॉरवर्ड। आप लोगों की बाकी की जीएस क्लासेस है ओवरलैप तो नहीं कर रही हैं, सुबह या शाम को ही है, डन, फिर तो दैट वर्क्स फॉर बोथ ऑफ अस, फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है, डन, चलो ठीक है, ओके, थैंक यू सो मच एवरीवन, लेट्स मीट टुमारो सेम टाइम एंड वील बी सिटिंग इन द सेम रूम आई थिंक, तो यहीं पर मिलेंगे 12 बजे कल। ओके, थैंक यू ऑनलाइन स्टूडेंट्स, आई होप यू कुड सी द एंटायर लेक्चर एंड आई वुड वॉन्ट यू टू स्टे एंगेज्ड ऑन द व्हाट्सएप चैनल, ओके, सो पीपल आर यू नो जॉइनिंग इन एंड मोहित विवेक सुप्रिया नितिन, सो गुड दैट यू वर इंटरैक्टिव, तो बाकी लोग भी प्लीज बी इंटरैक्टिव, ओके, थैंक यू सो मच, Thank you so much, everyone. All the very best. Let's meet tomorrow.